Hello, hello, it's on. Okay. Good evening, everybody. ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਨ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਸਾਡੀ ਸਟੂਡੀਓ 7 ਦੀ ਆਏ ਬਗਾਏ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਟੋਪਿਕ ਜਾਂ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਮੂਵੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਧਾਰਮਿਕ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਦੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਸਟੂਡੀਓ 7 ਦੀ ਉਹ ਹੈ ਛੋਟੀ ਫਿਲਮ ਸ਼ੋਰਟ ਫਿਲਮ ਮਾਂ। ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਟੋਰਾਂਟੋ ਤੋਂ ਭਾਅ ਜੀ ਧਰਮਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹੁਣੀ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ 2 ਮਿੰਟ ਹੋਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਨੂੰ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ। ਸੋ ਮੈਂ ਭਾਅ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗੀ ਕਿ 2 ਮਿੰਟ ਲਈ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕਦਮ ਚੁੱਕਿਆ ਸਕੂਲ ਬੋਰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਸਾਡੀ ਯੂਥ ਲਈ, ਸਾਡੇ ਵਿਰਸੇ ਲਈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਮੇਰਾ ਇੰਨਾ ਕਦੀ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਬੁਲਾਰੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਯੂਥ ਹੈ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰੱਗ ਤੋਂ ਦੂਰ ਕਿੱਦਾਂ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਇੱਕ ਸੈਮੀਨਾਰ ਲਾਇਆ ਸੀ, ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਆ ਕੇ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੱਸਣ ਕਿ ਡਰੱਗ ਦੇ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਨੇ ਅਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਫਸਟ, ਸੈਕਿੰਡ, ਥਰਡ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਾਮ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਸੀਗੇ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਾਇਆ ਜਿਸ 'ਚ ਮੀਟ ਦਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਅਦ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬੱਚਾ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਆਪਾਂ ਕਿਹੜੇ ਕੋਰਸ ਲੈ ਜਾਣ। ਕਈ ਬੱਚੇ ਕੋਰਸ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਫਿਰ ਡਰੋਪ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਕਿ ਉਹਦੀ ਅਰਲੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਲਓ ਕਿ ਵਾਕਈ ਇਹ ਕੋਰਸ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਹੈਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਦਲ ਲਓ ਬਜਾਏ ਕਿ ਟਾਈਮ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੇ। ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਅਸੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਸਤੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੁਬਾਰਾ ਡਰੱਗ ਪ੍ਰਵੈਂਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਹੈਲਪ ਮਿਲੀ, ਲੋਕ ਵੀ ਕਾਫੀ ਪਸੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸ਼ਾਇਦ ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾ। ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉਸਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਹੈਲਪ ਹੈ, ਭਾਅ ਜੀ ਹੁਣ ਵੀ ਸਾਡੀ ਇੱਥੋਂ ਕਾਫੀ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਰੇ ਹੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਖਾਸ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਕਾਫੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਡੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਉੱਥੇ ਡਰੱਗ ਦਾ ਵੈਨਕੂਵਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਸਾਲ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਂਵ, ਕਿ ਆਪਾਂ ਉਸ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਨਾ ਚੱਲ ਪਾਵੇ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵੀ, ਕਿ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ। ਵੈਸੇ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਫੈਡਰਲ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਦੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਦਿੱਤੇ। ਫਿਰ ਟਵਾਂਤਨ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਲਈ ਕਿਉਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਰਾ ਰਿਸਰਚ ਚੱਲੀ ਹੈ ਬਈ ਬੱਚੇ ਕਿਉਂ ਕੀ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਉਹਦੀ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਸਾਡੇ ਪਿਛਲੇ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਉਹ ਉਹਦੀਆਂ ਫਾਈਨਿੰਗਸ ਦੱਸਣਗੇ। ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਫਾਈਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ RCMP ਹੈ, ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਕਾਫੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਸੋਚੀਏ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਜਿਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਵੀ ਇਹਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਜੜ ਕੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕੁਆਂਤਨ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਨਾ ਕਿ 2-4 ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਜ਼ੀਰਾ ਵੱਟ ਹੈ, ਹੋਰ 2-4 ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਰਿਸਰਚ ਪਬਲਿਸ਼ ਹੋਊਗੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਂਝੀ ਕਰਾਏ। ਬਾਕੀ ਦੇ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਡੇ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਾਲੇ ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੋ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕਰ ਰਹੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈਗੀ,
जी असी थोड़ी मदद कर सकते हैं इतने भी काफ़ी रल के कोई नहीं रलता जो गड्डी खड़ जाए ना फिर नहीं कोई आता चढ़ता जो गड्डी तुर पे फिर चढ़ जाते हैं तो आप हिम्मत ना तोड़ना पैना सो मैं यही दसा जी इतने ही प्रोग्राम हुए ने मक्खन टुट ने हुणी प्रोग्राम किया बहुत वधिया एक औरतों लई जिहड़ी बच्चों नूं छड़ दिंदे ने भरूण हत्या हो रही है असी हारमनी हाउस बनाया औरतों लई साढ़े बजुर्गों लई भी असी काफ़ी कुछ किया है तो होर साड़ी सैड़ी जी हैगी तुहाड़े उड़ी सैड़ी नहीं साढ़े 150 बंदा सैड़ी च काम करदा वह भी 20-25 साल तो काम कर रहे हैं यानी काम तो बहुत हो रहा पर गल सुन जो ज़्यादा मेजोरिटी लोग है वो सुते पे हैं उन्होंने जगाना किमें है ये सानू इलाज इकट्ठे होकर करना पैना भी उन्होंने जगाइए कि दसीए किमें हाँ जी भाई इन्हें मैं दसना चाहता भी इतने हो रहा काम बहुत ज़्यादा हो रहा हौली हौली तुम्हें पता लग जाए इनवाल होवोंगे तुम दसागे भी तुम ले भी दसनगे लैके भी जावे तो थोड़ी जी है तुम शुरू किया काम उत्थे औरतों ने भी शुरू हो थोड़ा जहा मैं पता लग गया तो जो कुछ काम होया असी तो हथों दसवीं लगे हैं जी मेरा ख्याल है जो असं इतने कुछ कर सके तुम दिखावे दसागे सर ओके धन्यवाद हाँ जी जो आप कोशिश की गल करते हैं कोशिश अपनी कम्यूनिटी जिथे जिथे भी है जिनी जिनी भी सत सारे तो रल के होंगी आप कोशिश करते हैं जिमें गिल साहब उन्होंने कहा कि जिन्ना चिर कम्यूनिटी नहीं रलती परिवार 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 तो परिवार नहीं रलते उन्ना चिर प्रोग्राम असी किन्ने भी करी जाइए फंडिंग कोई भी ले जाइए जो जोड़े प्रोग्राम है पोस्टर तक मूविया तक ही रह जाते जो तक उन्होंने अमली रूप के प्रैक्टिकम रूप के लागू नहीं होंगे उन्ना चर कोई भी चेंज जी हैगी कोई भी प्रोग्राम वो सफल इन्ना नहीं हो सकता पर अवेयरनैस होनी उस प्रोग्राम के बारे शुरुआत करनी उस प्रोग्राम के बारे वो पहला कदम आ जिदा आप कह लें जो आप कोई बीमार हों जे आप दवाई लैन जाने तैयार होंगे डॉक्टर के जाने की सलाह बनाने वो अद्धा आराम सूँ उस आ जाता अं फील बैरर कर लग जाते हैं सो ये जी सोच है कम्यूनिटी स्तर की सोच है एक जिमें ना लकड़ी नू दीमक लगा होंदा है उस दीमक नू तुसी खुरच खुरच के कढ़ना झाड़िया एक बार निकल जाता फिर वो मुड़ के फिर लग जाता सो सानू इन्नी ज़्यादा नज़दीकी नज़र मार के कट्ठे हो के हिम्मत करन दी लोड़ है आप गल्लां करके घर ना तुर जाइए उन्हां नू प्रैक्टिकम रूप देइए सो अज का प्रोग्राम अगे तोड़ी हुई है मैं मोहन गिल भाजी उन्होंने कहेंगे कि वह दो शब्द साढ़े ना साझे कर क्योंकि जदों का असी स्टूडियो 7 शुरू किया भाजी हुनी साड़ी बहुत हेल्प करते हैं उमें भी कम्यूनिटी विच भी भाजी हुनां दा परचा तुसी आई थिंक गदर लहर के उपर जिहड़ा इन्होंने पैंफलेट कढ़िया शलाघाजोग है वो साढ़े सारिआं दे घरां दे विच इन्हां दी बदौलत करके है सो भाजी मोहन गिल मेहरबानी ते चंगा तो हों जे जो मैं मूवी देख लेंदा ते उस तो बाद दे विच बोलता फिर शायद मूवी दे बारे दे विच भी कोई प्रतिक्रम दे देंदा हुण मैं वैसे ही जनरल जी गल कर लेना ते अज दी हाजरी दे विच मैं जो नज़र मार रहा बड़िया इतों दी मेन बड़िया हस्तियां पहुंचिया हुई ने कई बार कहते होंगे जिहड़े आम लोगों का जो इकट्ठ हों ना वो जिन्ना मर्जी कर लो तो जोड़े कोई खास लोग होंगे ने जिथे भी इकट्ठ करोगे वो गिणती दे ही होंगे ने सो अज मैं लग रहा भी एक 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 खास इकट्ठ होया तो जिस तरह इन्हें दसिया भी गदर लहर बारे मैं खालसा दीवान सोसायटी ने मेरे जिम्मे काम लाया वो उन्होंने इतिहास गदर पार्टी के नाल जुड़दा तो असी एक सुबनियर तैयार किया 100 साल गदर पार्टी का यह चल रहा वो सारे साल ही बहुत सारिया इतों दी जथेबंदियां वो दिन मना रही ने ते इहदे नाल ही जिस तरह आपां नूं पता अगला साल कामागाटा मारू का 100 साल आ रहा तो उस तो बाद उस तो अगला साल भी इतिहासक शहीद मेवा सिंह की शहीदी का दिवस हैगा साल हैगा सो ये सारे जिन्हें भी काम खास तौर पर जिहड़ा स्टूडियो 7 हैगा ये सुखी बाठ भैन जी तो नवलप्रीत रंगी इन्हों की जी टीम बड़ी वधिया बनी हुई है जदों जिस तरह गिल साहब कह के कहने जी कोई गड्डी चलती हो फिर आप चढ़ जाने वे
इन्हां ने साडे लई इक गड्डी दा डब्बा इह हाल तैयार कर दिता। तो उदों दा जदों दा इह हाल तैयार किया तो बहुत सारे लोग जिहड़े चिर बाद मिलदे सी हुण छे छे दिन मिलणे शुरू हो गए। इस दे लई असीं इन्हां नूं मुबारकबाद दिंदे हां, धन्नवाद भी करदे हां। अज भी जो जिस तरह मक्खन टुट होली काम कर रहे हैं भ्रूण हत्या बारे, तो चरणपाल गिल इन्होंने बजुर्गों लई जो काम इन्हों पिक्स जिस तरह हूँ भी इन्होंने दस नशे लई जो काम कर रहे हैं, जे पहली गल तो असं इन्हों खड़े होइए, जे खड़े नहीं भी हो सकते एटलीस्ट असं उन्हों एपरीशिएट जरूर करिए, परे खड़ के वो खिलाफ ना बोलीए, वो हक च बोलीए, ता कि जिहड़ा भी कम्यूनिटी का बंदा अगे अगर काम कर रहा उहदे लई असीं पॉजिटिव फीडबैक दईए ता कि वह उस काम नूं होर भी करते रहन। ते अज जो ये काम हो रहा मैं इसलिए तुहानूं मुबारकबाद दिंदा, ते हुण फिल्म देखांगे ते उस तों बाद जे कोई जिस तरह का प्रतिक्रम होया जरूर देवांगे। एक बार फिर बहुत बहुत तुहाडा धन्नवाद, मेहरबानी। थैंक यू पाजी। सो हिरदता ते स्नेह हरेक दी किस्मत विच नहीं हुंदा, सानू मिलिया सारिआं नूं आ, पर उहदी प्रैक्टिस करनी किसे किसे इंसान दी किस्मत दे विच है। असीं अपने लई, अपने आप लई, अपनी जिंदगी लई व्यक्तिगत तौर ते निजी तौर ते तां सारे सोचदे हां, पर दूसरिआं लई सोचण वाला इंसान, दूसरिआं दा हर पासिओं भला चाहुण वाला इंसान ते भला करन वाला इंसान ते उस तरह की सोच रखण वाला इंसान, जिस इंसान नूं अपनी मिट्टी नाल अटुट प्यार है, वो इंसान इत्थे बैठा होया भी पंजाब बारे सोचता है। उस इंसान ने अपने विरसे ते विरासत नूं संभालण लई बहुत चंगे ते निघे काम किए ने। उस इंसान का नाम है सुखी बाट। तो मैं हम भाजी हुणां नूं कहांगी कि सानूं सन्मान दे। थैंक यू कुलविंदर जी। वैसे अज स्टूडियो 7 विच आए सारे मेहमानों नूं अपने वालों जी आया आखदा हां। कुलविंदर जी थोड़ा इदा ना एक दिन होवे कि जमीन तो पैर ही चुक हो जाए कोशिश करते हैं, जिदा तुसीं तारीफ की है सो नाइस। वैसे वो अपना सारिआं दा फर्ज भी आ, अपन अपनी मिट्टी लई जां अपने विरसे लई अपने कल्चर लई आपां जो भी कर सकीए आपां नूं कोशिश करनी चाहीदी आ। सो अज मोहन भाजी ने भी दस्या भी फिल्म देखने तो बाद आप असली तो फिल्म दे विच की है सुनेहा की है उहदे बारे आप गल करांगे। एक गल मैं अद्धी की स्पीच चरण भाजी उन्हां दी सुनी उहदे विच जो इन्हां दा सुनेहा, वैसे मैं इन्हां दे नाल बहुत सहमत हाँ भी जे असीं कुछ नहीं कर सकते तो घट्टो घट पिछे नूं ना खिंचीए, क्यों साडे भाईचारे च इह गल बड़ी प्रचलित जिही आ। जरूर आपू सारा रल के मोहन में चलना चाहिए, अपनी माँ बोली ले अपने विरसे ले अपने कल्चर ले अपनी माँ भूमि ले अपने उन्होंने जिन्हों साड़ है। असं एक सोने वर्गे मुल्क रहने तो जो असं अपने देश की गल करते हैं तो उत्थे बहुत चीज़ा ऐसा ने जिदे थोड़ा देख के दिल कंब जाता है। तो जो असं इतने अपने महलों जे घर बैठे भी रात नूं सौण दी गोली लैंदे आ ते ओह सड़क दे किनारे बैठे भी सब तों वधिया नींद सौ लैंदे ने, इह सिर्फ सोच दी गल है। इहनूं उस नज़रिए नाल देखिया जावे भी आपां की सिर्फ मैं अपने जोगा ही हाँ कि मैं किसी जोगा भी हैगा आ। सो एक बार फिर तुसीं सारे मेहमान आए हो, आपां इह डाकूमेंट्रीज देखते हाँ, सानूं तुहानूं सारिआं नूं बहुत जी आयां नूं थैंक यू वेरी मच। ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਫਿਲਮ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਐਂਡ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟ ਬਾਏ ਐਲੈਕਸੀਸ ਫਰੋਮ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 28 ਈਅਰਸ ਓਲਡ ਮਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਦਾ ਸਹਾਰਾ, ਰੱਬ ਜੀ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ। ਉਹ ਆਪ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਨਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ।
पर माँ की जात साड़ी सारे की माँ की जात औरत तो औरत है माँ तो वो औरत अपनिया समाजिक सभ्याचारक इखलाकी जिम्मेवारियां निभाती हुई किमें अपने घर बार बच्चों नू एक अपनी जिम्मेवारी की किश्ती विच पा के किमें किनारे लाती है आप रल के सारे देखिए माँ पंजाब हिंदुस्तान का सब तो खुशहाल ते अमीर राज इसे ही खुशहाली ते अमीरी विच वसदी ए गरीब वैरान ते खामोश गुरमीतों गुरमीतों मरासन चल आ जा जिस हिसाब ने इन्हें मूवी बनाई आ ये एक नवी पिरत जिहड़ी पाई जाऊगी कि इदां दीआं फिल्मां बननियां चाहीदियां और साढ़े सब तो वड्डी जिहड़ी कमजोरी है साड़ी कम्यूनिटी दे विच वी ओह आ कि इदां दीआं फिल्मां जदों थिएटरां दे विच लगदियां असीं उहनां नूं साथ नहीं दिंदे अन्ने घोड़े दा दान नावर होर फिल्मां बड़ियां वधिया वधिया इत्थे आईआं इदों पहलां होर भी फिल्मां आईआं सो असीं उह फिल्मां देखण ही नहीं जांदे थिएटर दे विच दो चार दिन लग के उह लै जांदियां एक तो सानू ये पिरत पाउणी चाहीदी कि इदां दीआं जदों वधिया फिल्मां लगदियां उत्थे जाणा चाहुंदे आ दूसरा अगे इदों पहलां गल चलदी सी कम्यूनिटी दे विच की आपां नूं की कुछ हो रहा उहदे विच इत्थे डिस्कशन चली सी कि जदों तुसीं काम करदे आ चन्नपाल होणा ने भी गिल साहब बड़ा वधिया काम कर रहा होर भी इत्थे इशू दे उत्ते गल चली सी उहदे विच जे तां असीं प्रोग्राम कोई भी करदे आ लोकां नूं खुश करन लई करदे आ कि तुसीं इह जां उहदे च तुसीं अपना गेन करना वा उहदे लई करना तां मेरा ख्याल भी अज रंगी कोई होर फिल्म वधिया दिखा दिंदा जिहड़े च डांस जूं टप्पण वाले हुंदे तां इत्थे हो सकदा हज़ार बंदा भी आ जांदा जां किद्दां वा सो इहदी जिहड़ी भावना उह वी इह ही आ वी जे सहिरदा दे नाल तुसीं काम करदे तां मेरा ख्याल नहीं उहदे च तुसीं बड़ा इत्थे लोकां नूं खुश करन लई जां इसे काम लई करना काज नूं मुख रखो उहदे लई फाइट करो फिर ताड़ी सरदा मेरे ख्याल इन ताड़िया के नाल यदा स्वागत करना चाहिए जो कुछ कर रहा हमेशा किसी भी मंच के उत्ते चंगे लोगों की भीड़ नहीं होंगी एक शुरुआत कर रहे हैं सर ये जो क्रिएटिव लोग ने तुहाडे वर्गे इंटेक्चुअल लोग ने उन्होंने इकट्ठे करके मंच के एक डायलॉग सिरजिए ताकि असं देखते हैं कि जोड़े इतने फ्रांच ने डच ने या होर सारे को थिएटर ने सारे फिल्म क्लब ने सारे कट्ठे होंदे ने वीक मतलब हर मंथ दे विच बॉम्बे स्ट्रगल करदे हुए पृथ्वी थिएटर दे विच सारे थिएटर वाले फिल्म वाले लोगों के सी तां इत्थे आ के लग्या वी सचमुच कट्ठे होना चाहीदा ताकि एक डायलॉग स्टार्ट होवे जिहड़े क्रिएटिव लोग ने जो कुछ दिखा रहे हैं उन्हां दी छाणबीण होवे उन्होंने चंगीआं गल्लां दसियां ते माड़ीआं गल्लां भी सचो सच गोष्ठी दे रूप दे विच उन्हां नाल कीती जाण ताकि जिहड़ा आर्ट आ उह निखरे साढ़े च कमियां ने असी तो कट्ठे होने चाहते हैं तुसी इत्थे आए थोड़ा बहुत बहुत थैंक्स असी तह दिलों धन्यवाद करते हैं हुण मैं जीत मठारू साहब नूं बुलाना चाहुंदा बड़े कमाल दी फिल्म बनाई सी कुदेश सिंह साढ़े विच जैस गिल जी आए ने थैंक यू सो मच गुड इवनिंग एवरीबडी बड़ा अच्छा लग्या मैनूं इत्थे आके कंग्रेचुलेट करांगा नवलप्रीत नूं ते सुखी भाजी नूं कि आज जिहड़ा इन्हां ने काम शुरू किया इट्स अमेजिंग इन्ना दूर आके मैं भी हुण बॉम्बे तो आया यू नो जिन्ने भी बंदे इकट्ठे होए इट्स रियली टचिंग
और इदा की फिल्म दसी आ वट एवर वे इट वॉज मेड बट इट वॉज वेरी टचिंग द इनिशिएटिव हीज टेकन एज अमेजिंग सिंह और जिदा भाजी ने दसिया हूँ स्टेज पर दो मिनट पहले कि पंजाबी इंडस्ट्री जी इदा दिल्म बना रही है कि असी देख नहीं सकते फैमिली ना मिलकर मैं भी कोशिश की है तकरीबन अज 4.5 साल हो गए कुदेसन शुरू किए मैं और तकरीबन 1.5-2 साल तो फिल्म कंप्लीट होकर पई है लेकिन बायर है नहीं होता कोई हूँ उन्होंने जो भी देखता आ वो तकरीबन 3-4 बारी देखता तालियां मारते रोंद जफ्फी पाते चल जाते हैं लेकिन हूँ मैं उन्होंने लाव कि थिएटर से क्योंकि साड़ी जिनी ताकत सी असी उन्होंने बनाता लेकिन कितने ऑडियंस का भी यू नो स्पैक्टेटर्स व्यूअर्स उन्होंने भी साथ चाहिए सानू साढ़े वर्गे फिल्म मेकर्स नो कि वो लोग अगे आन और इदा दिया फिल्म लाइक कर उन्होंने एप्रीशिएट कर कितने कितने ऑडियंस भी हेल्पलैस हो जाती है क्योंकि एक पासे तो असं बहुत खुश होंगे भी पंजाबी इंडस्ट्री फ्लरिश कर रही है हम फिल्म बन रही हैं एक टाइम सी 2 साल पहला जदों मसी 2 या 3 फिल्म साल च लगदिया सी ते हुण टाइम इदा है कि हफ्ते च 2 फिल्म लग रही हैं लेकिन इशू यह भी आ सब तो वड्डा जिथे ऑडियंस आना चाहती है हुण मल्टीप्लैक्स बन गया पंजाब तकरीबन 80 मल्टीप्लैक्स बन गया लेकिन जो ऑडियंस होंगी उन्होंने देखने कुछ नहीं मिलता हूँ ये जड़े मिडलमैन आ जड़े जिन्हों डिस्ट्रीब्यूटर कहने असी एग्जीबिटर्स कहने उन्होंने कौन समझावे कि ऑडियंस की चाहती है लेकिन वो एक्सैप्ट नहीं करते फैक्ट वो बस उ फिल्म उ सिंगर उ कहानियाँ उ स्टूपिड बेलोनी कॉमेडी वो सारी उ चीज़ा बार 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 वो गारबेज जिदा क्या वो बार बार दे जा रहा लेकिन इट कम्स आउट ऑफ द थिएटर सैटरडे फ्राइडे अजक फिल्म लग रही पंजाब सैटरडे निकल जाती हैं हूँ मैं कोशिश कर रहा भी मैं 1 करोड़ रुपया ला के फिल्म ला भी देव अज की डेट से उत्थे पंजाब से बट ईवन आई विल फेस द सेम थिंग बिकॉज पीपल यू नो दे हैव अ माइंड सैट एक प्रेजुडिस है कि इदा दिल्म बन रही तो यह एक वड्डा इशू है अज कि जिथे एग्जीबिटर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स दे डोंट नो वट द पीपल वॉन्ट यू नो एंड द इंडस्ट्री इज गोइंग थ्रू अ वेरी बैड फेस पंजाबी सिनेमा एक तरफ तो असी खुश हाँ भी ऑडियंस इज कमिंग आउट पीपल आर वॉचिंग द मूवी पंजाबी इंडस्ट्री अज सुभाष के भी उन भी फिल्म शुरू कर दी अक्षय कुमार ने भी फिल्म शुरू कर दी है लेकिन वेर आर वी हैडिंग टू वी आर नॉट हैडिंग एनीवेयर इदा दिया फिल्म यू नो वट एवर बजट से बनी है जो भी है बट दिस इज वट इज कॉल्ड स्ट्रोंग कंटेंट मैं नहीं कहना भी असी घर बैठीए या बिल्कुल उदा दिया ही फिल्म बनाइए कि यू नो देर इज अ नीड ऑफ एंटरटेनमेंट ऑफकोर्स बट एंटरटेनमेंट के नाल अगर स्ट्रोंग कंटेंट हो मैसेज हो असी बैठ के फैमिली ना फिल्म देख सकते हैं उदा कोई मजा ही होर होंगे जिदा असी बनाई कुदेसन नवलप्रीत ने देखी है फिल्म कई लोगों ने शायद इतने भी देखी होनी तो इनफैक्ट मैनू इन्ना हूँ अर्ज हो रहा कि क्यों ना मैं इतने वो स्क्रीनिंग करा बिकॉज इट्स दैट काइंड ऑफ फिल्म यू नो एंड पीपल रियली एप्रीशिएट इट बट मैं भी जिदा हूँ डोर नॉक कर रहे हैं अज भी मीटिंग हुई मेरी किसी नाल डिस्ट्रीब्यूशन बारे इतने कैनेडा च भी किदा असी कैनेडा ऑस्ट्रेलिया अमेरिका लाइए इंग्लैंड लाइए तो वी आर वर्किंग ऑन इट नाउ होपफुली मार्च से असी कोशिश कर रहे हैं भी इनू रिलीज़ करिए असी तो बाकी आई एम हैप्पी टू सी यू ऑल लाइक दिस एंड डिस्कसिंग पंजाबी सिनेमा प्लस गुड कंटेंट एंड इश्यूज ऑफ वुमेन साड़ी फिल्म जी कुदेसन है वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के इशू पर है और एक होर मैं फिल्म बनाई सिक्का पंजाबी अगेन दैट इज ऑन अ गैंग रेप विक्टिम अगेन मैं यू नो आई ट्राई टू मेड लाइक बलिंदर जी ने देखी है फिल्म परसों उन्होंने इनफैक्ट अवार्ड भी मिले बेस्ट फिल्म का 2 दिन पहला तो
I try to make a film with keeping the commercial aspects in mind, but always with a strong content and with a message. So I have dedicated myself to this. Though, when I'm in Bombay, the industry is here, pichle 32 saalan da. Lekin koshish meri hundi hamesha Punjab na judya raha main. Kise tarah main koshish kara pai Punjabi industry jehdi hai. Hun kai apne artist hai, jidda Dharam Bhaji hai. उन्होंने कभी कुछ किया ही नहीं पंजाब वास्ते पंजाब की फिल्म इंडस्ट्री वास्ते वो कहते साडे पंजाब दा पोते है लेकिन वॉट ही इज डन ही इज नॉट डन एनीथिंग ही इज गॉट सच अ प्लेटफॉर्म ही इज एट सच अ लेवल कि पूरी इंडस्ट्री नू चेंज कर सकता वो बंदा कल्ला ही बट ही इज नॉट डन एनीथिंग तो ये चीज़ें हैं वी शुड ऑल यू नो ट्राई टू सेंड अ मैसेज अक्रॉस टू हिम एंड मेनी मोर सच थिंग्स एनीवेज सॉरी Yeah. Thanks. Thank you, Mutaru sir. एक बड़ी कमाल की फिल्म बनी सी पिछले दिनों दे विच जट एंड जूलियट उन्होंने प्रोडक्शन जी वाइटल प्रोडक्शन सी देविंदर देव ढिल्लों जी विच है उन्होंने अदाकारा जॉन मैम साढ़े कोल आए ते मैं दोवां नूं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज कुछ ना कुछ दोवें बोलो जरूर ताकि एक डायलॉग स्टार्ट हो प्लीज एक्चुअली मैं एक पोस्ट पढ़ा ते हैं कि मैनू मैं देख रही हूँ कि जट एंड जूलियट फिल्म बनी उहदे विच मैं एक्ट किया दूसरे पासे वो फिल्म भी है जिहड़ी मैं मथारू जी की देखी आ या ये फिल्म देखी आ मैं मथारू जी तुहाडे नाल एक गल ना अग्री नहीं करती डिस्ट्रीब्यूटर का ना छकना इहदे विच इन्ना असीं डिस्ट्रीब्यूटर्स नूं कसूर नहीं दे सकते जिन्ना कि साडी आम जनता नूं दे सकते हैं क्योंकि जिहड़ी जिहड़ी चीज़ विकाऊ आ उहनूं हर एक लैणा चाहुंदा विकाऊ कि जी बहुत ही विकती है बहुत ही फिल्म कि देखते दे लोग हिंदुस्तान के भी जे सा इतने भी लोग ने देखते हैं भी असी हसन खेडन जाइए अपने दुख भुलन जाइए हिंदुस्तान तो है ही यही चीज़ कि यही कि यह फिल्म एप्रीशिएट नहीं होंदिया ये फिल्म एक होर ही ऑडियंस आ एक होर पद्धर की ऑडियंस आ जी एप्रीशिएट करती है पर बदकिस्मती ऑडियंस बहुत थोड़ी आ इस करके जड़िया योजना फिल्मों ने जड़िया कि अच्छी फिल्मों ने वह मार खा जा ने उन्होंने कोई डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिलता यही मैं कहती कि जो हास्य मजाक वाली फिल्मों ने वह अच्छी फिल्मों नहीं हैं बहुत अगे नो पंजाबी फिल्मों का पद्धर बहुत अच्छा जट एंड जूलियट दोनों ही फिल्म जड़िया ने ਉਹ ਆਮ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਹਿਊਮਰ ਵੀ ਹੈ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਬੁੱਢੇ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਫੈਮਲੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਰਸੋਂ ਫਿਲਮ ਦੇਖੀ ਆ ਹਾਲਾਂਕਿ ਰੇਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਉਹ ਫਿਲਮ ਸੀਗੀ ਬੇਸਿਕਲੀ ਰੇਪ 'ਤੇ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ੂ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਜੁਗਾ ਜੁਗਾਂਤਰਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਚੱਲੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤਾਕਤਵਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਔਰਤ ਆ ਉਹਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਔਰਤ ਚਾਹੇ ਕਿੰਨੀ ਵੀ ਬਹਾਦਰ ਬਣ ਜਾਵੇ ਇਕੱਲੇਪਣ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਤਾਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਦਮੀ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਚੱਲਦੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਪਰਸੋਂ ਮੈਂ ਫਿਲਮ ਦੇਖੀ ਸੀ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਲੱਗੀ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਹੋਰਰ ਫਿਲਮ ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਸੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਡਰ ਵਾਲੀ ਫਿਲਮ ਹੋਊਗੀ ਜਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੋਊ ਉਸ ਫਿਲਮ 'ਚ ਹਿਊਮਰ ਵੀ ਹੈਗਾ ਔਰ ਉਸ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲਾਂਕਿ ਰੇਪ ਦੀ ਫਿਲਮ ਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਫੈਮਲੀ ਨਾਲ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਆ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਆ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਔਰਤ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਦਿਖਾਇਆ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਫਿਲਮ ਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਮੱਖਣ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਦੋ ਕਲਾਸਾਂ ਦੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਔਰਤਾਂ ਤਾਂ ਦੋਨੇ ਹੀ ਨੇ ਇੱਕ ਔਰਤ ਚਾਹੇ ਅਨਕੋਨਸ਼ੀਅਸਲੀ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਦੂਸਰੀ ਔਰਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਤਸ਼ੱਦਦ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਇਹ ਵੀ ਉਸ ਤੋਂ ਦਾ ਕਿ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇੱਥੇ ਕਲਾਸ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੀ
हैगा कि जिहड़ी वड्डे आ उह छोटियां दा हमेशा फायदा उठाउंदे आ। तां बाकी है कि साडे लोकां दे विच जदों आम जनता दे विच जिहड़ी बाहरले लोक दे बहुते लोक साडे लोकां च बहुत संख्या दे विच इह फिल्मां एप्रीशिएट होण लग जाणगियां, फिर कुदरती गल आ कि होर लोकां नूं भी हौसला मिल जांदा। पर अजकल मेरा ख्याल है इन्हां फिल्मां नूं बनाउण वाले, मैं कहनी हाँ, मैं उन्हां नूं बहुत दाद दिंदी हाँ, क्योंकि हिम्मत करनी पैंदी है इहो जिहियां फिल्मां बनाउण लई। तुसीं सच दी आवाज़ नूं उच्चा उठाउंदे हो, तुसीं सच लई अगे वधदे हो, ये जानदे होए भी कि तुहाडे कोले तुहाडे शायद पल्ले कुछ पवे ना, हो सकदा तुसीं नुकसान विच ही जाओ। ये भी बहुत बड़ी बहादुरी की गल आ जिन्होंने ये भी फिल्म बनाई है। मैनू ये नहीं सी पता अज तक कि फीचर फिल्म आ कि यह छोटी फिल्म आ, बैट दैट इज़ अ मैटर, मैसेज इज क्लीयर। मेरा वड्डी गल आउंदा ये भी सीगा कि मैं इहो जी अगे भी फिल्म दे विच हिस्सा लै चुकी हाँ, शायद बहुते नूं नहीं पता दीपा मेहता की फिल्म हैवन ऑन अर्थ औरत ते तशद्दुद की फिल्म आ, वो डिफरेंट किस्म की फिल्म आ, क्योंकि वंश जिहड़ा सी ये मेरा बेटा बनिया सी उहदे च। फिर मैनू ये भी सीगा कि मैं चलो उहदी फिल्म मैं उहनूं सपोर्ट करा, पंजाबी बोली की फिल्म आ, चलो उन्हें भी सपोर्ट करना साडा फर्ज बनता। तो वह फिल्म भी यही सी इत्थे सरी च बहुत देर नहीं चली, पंजाब दे विच दो तीन दिनों तो बाद चली नहीं, पर उच्चे लैवल दे उत्ते वह फिल्म बहुत देखी गई है। इत्थे भी डाउन टाउन दे विच फिल्म बहुत चली आ, बाहरले मुल्कां दे विच फिल्म बहुत चली आ। पर जे तुसीं इत्थे मैं पंजाब दे विच गई पिछले साल दी, इस साल दी गल है एक्चुअली, तां जे मैं किसे नूं जां मेरे सिस्टर ने नीना टिवाणा शायद हरपाल टिवाणा नूं तकरीबन सारे लोग जानदे होणगे इत्थे, तां उह कहण वी भैण जी ने दीपा मेहता दी फिल्म च काम कीता सी, किसे नूं पता ही नहीं। जदों हुण मैं गई उत्थे जट एंड जूलियट तों बाद मैं किसी दुकान दे कोलों नहीं लंघ जा, मैं किसी रेस्टोरेंट चली जावां, किसी थिएटर चली जावां, किते भी चली जावां, मैम इत्थों तक कि उन्हां दे थिएटर दे विच यादविंद्रा पब्लिक स्कूल का हैमलेट प्ले चल रहा सी। मेरी सिस्टर कहन लगे चलो आप देख आने, जा रहे हैं असी, बह गए जाके लड़कियां पिछों आईया यादविंद्रा पब्लिक स्कूल दी लड़कियां जिन्हां दा इंग्लिश मीडियम शुरू तो, और वह कह रही मैम असी तुहाडी फिल्म देखी सी। सो हुण तुसीं की कह सकते हो, मतलब ये नहीं है कि कुछ जिन्हां च साडे लोग इन्हां चीज़ां नूं इशूज़ नूं अपना नहीं लैंदे उन्हां चिर जिहड़े ना तो डिस्ट्रीब्यूटर कुछ कर सकते आ, ते जिहड़े हैगे आ फिल्म मेकर वह भी स्ट्रगल। मैं कोई बोलन दा मेरा कोई प्लैन नहीं सी, मैनू कुछ ना मैं एक बहुत चंगा बुला रही हाँ, पर मैं अपने दिल की ख्वाहिश जी है वह जरूर दस दिती है। दूसरी गल है कि असी इस मुल्क च रहने, मैनू इत्थे आए नूं 48 ईयर्स हो गए, मैं एक उस लड़की वर्गी हाँ, एक लड़की का मैटाफर यूज करना चाहूँगी मैं इत्थे, जिहड़ी कि जदों पेरेंट्स को रहिंदी आ वह पेरेंट्स की पूरी वफादार हुंदी आ, उस तो बाद जदों कहिंदे भी अपनी कहिंदे जदों बेटे तेरी शादी होगी तू अपने माँ बाप नूं ना तू अपने अग्गे का ख्याल रखना, जिस थां घर विच तू गई आ तू उस नूं अपनाउणा, उहदे असूलां नूं अपनाउणा। या तो समझ लो कि मैं इत्थे देर दी आई भी हाँ, या मेरा सब तरह के लोगों ना बाहर रहा समझ लो, मैं कल्ला ही सिर्फ इंडिया की धरती नूं ही अपना मत शोर मेरी मातृभूमि आ, पर जिस मुल्क नूं मैं अपनाया जिवें सहुरे आई लड़की अपने उस घरदिआं नूं अपना लैंदी आ, अपने मुल्क दीआं अपने पिछे दीआं मिठीआं यादां जरूर रखदी आ, पेरेंट्स दीआं भैणां भरावां दीआं उहनां दी विश वी करदी आ कि उहनां लई हमेशा चंगा होवे, पर उह उस खानदान दी पहलां बन जांदी आ जिथे उह व्याही हुंदी आ। मैं इस मुल्क नूं अपनाया अपनी खुशी नाल अपनाया, और मैं इस मुल्क दे विच बहुत कुछ पाया, इस करके मैं इस मुल्क नूं भी ये मेरा पहला मेरा ये मुल्क आ, ते वो मेरी मां भूमि आ, मेरी यादां ने, मैं उत्थे हमेशा तरक्की चाहूँगी। पर मैं चाहुंदी हां कि इत्थे भी जिहड़ियां ने चीज़ां असी हिंदुस्तानी सिर्फ
मानसिक तौर पर हिंदुस्तान च ही ना रहिए, असी हिंदुस्तानी इत्थे आके हिंदुस्तानी अपने आप नूं अपने इस वड्डे दायरे दे विच उच्ची पदवी प्राप्त करिए हर पक्षों ही। ये मेरी इच्छा हैगी है। तो जो मैनूं थोड़ा जिहा दुख हुंदा जदों असी फिजिकल तौर पर असी बैठे हाँ इत्थे, पर मानसिक तौर पर असी टोटली हिंदुस्तान दे विच ही बैठे हाँ। पता नहीं मैनू इस गल का थोड़ा जिहा दुख हुंदा। मैं कहनी हाँ जिस थान की असी धरती का खाने पीने जिस मुल्क ने सानू इन्ना कुछ दिता कि हैवन इज़ द लिमिट, उस धरती भी सानू पहलों अपनाना चाहिए। इस दे नाल कोई तलक नहीं रखता, पर आई डिडंट प्लैन ऑन एनी थिंग सो वट एवर केम इन माई माइंड। थैंक यू मीरा जी, तुसी आए, थैंक यू सो मच। प्लीज इफ यू वांट टू से समथिंग। ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਲੱਬ ਤੋਂ ਗੁਰਲਾਲ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਗੁਰਬਾਜ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਜੀ ਆਏ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਸਵਾਗਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਤਿੰਦਰ ਢਿੱਲੋਂ ਜੀ ਅਤੇ ਮਿਸਿਜ ਉਜਵਲ ਦਸਾਂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ। ਅਤੇ ਜੈਸ ਗਿੱਲ ਜੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਵਿੰਦਰ ਦੇਵ ਢਿੱਲੋਂ ਜੀ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਪਣਾ ਸਮਾਂ ਲਈਏ ਅਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਡਾਇਲੋਗ ਸਟਾਰਟ ਹੋਵੇ, ਮੂਵੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਤੁਸੀਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਇੱਥੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਵੈਲਕਮ। ਫਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ ਸਾਡੀ ਦਿਲ ਦੀ ਰੀਝ ਦੇ ਨਾਲ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫੀ ਵੀਡੀਓਗ੍ਰਾਫੀ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਈਵੈਂਟ ਪਲੈਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਆ, ਕੁਛ ਵੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕਦਮ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ, ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਦਵਿੰਦਰ ਢਿੱਲੋਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਬੜੇ ਪਛਾਣੇ ਹੋਏ ਚਿਹਰੇ ਨੇ, ਚਰਨਪਾਲ ਗਿੱਲ ਜੀ, ਬਲਿੰਦਰ ਜੀ, ਗਿੱਲਵੀਰ ਜੀ, ਜੀਤ ਮਠਾਰੂ ਜੀ, ਸੂਦ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਆਈ ਹੈਵ ਟੂ ਸਲੂਟ ਦ ਗਾਏ ਫੋਰ ਟੇਕਿੰਗ ਦ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ। ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਣਾ ਇੱਕ ਮਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜੰਮਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਰਾਈਟ ਫਰੋਮ ਦ ਆਈਡੀਆ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉਸ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਸਕਰੀਨ ਤੱਕ ਲਿਆਉਣਾ ਇਟਸ ਨੋਟ ਐਨ ਈਜ਼ੀ ਜੋਬ, ਕਿਉਂਕਿ 7-8 ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਵਰਕ ਐਜ਼ ਅ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਮੈਨੇਜਰ। ਕੰਪਨੀ ਸਾਡੀ ਹੈਗੀ ਇਟਸ ਕਾਲ ਵਾਈਟ ਹਿੱਲ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ। ਵਾਈਟ ਹਿੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੋ ਪਾਰਟਨਰ ਹੈ, ਸਨੀ ਸਿੱਧੂ ਅਤੇ ਮੈਂ, ਔਰ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਮੈਂ ਔਨ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਔਰ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਇੱਥੇ ਸਰੀ ਆਉਣ ਦਾ, ਬਿਕੋਜ਼ ਆਈ ਲਿਵ ਇਨ ਰਿਚਮੰਡ। ਪਰ ਆਈ ਹੈਵ ਟੂ ਸਲੂਟ ਸਰਟਨ ਪੀਪਲ। ਸੁੱਖੀ ਭਾਅ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਯੂਜਲੀ ਸਾਡਾ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ। ਸੁੱਖੀ ਫੀਕਨ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਬਟ ਆਈ ਸਲੂਟ ਦ ਗਾਏ ਵਟ ਐਵਰ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਡਨ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਐਂਡ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ। ਆਹ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਇੱਥੇ, ਬਟ ਇਟਸ ਅ ਸਟਾਰਟ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਆਰਟਿਸਟਿਕ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਜੋਬ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਐਫਰਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਵੇਂ ਜੀਤ ਮਠਾਰੂ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਫਿਲਮਾਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਟੈਂਡਰਡ ਹੈ, ਇਟਸ ਆਈ ਵੋਂਟ ਸੇ ਐਨੀਥਿੰਗ ਬਿਕੋਜ਼ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਫਿਲਮਾਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਆਈ ਡੋਂਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਪੁੱਟ ਐਨੀ ਵਨ ਡਾਊਨ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸੱਚੀ ਹੈ ਕਿ ਮੂਵੀਜ਼ ਥੀਏਟਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਦਿਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ, ਔਰ ਕੁਝ ਫਿਲਮਾਂ ਦੀ ਕਲਾਕਾਰੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮਾਈ ਹੈਟਸ ਆਫ ਟੂ ਹੂ ਐਵਰ ਐਕਟਡ ਇਨ ਦਿਸ ਮੂਵੀ। ਆਰਟਿਸਟ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸੀ
मैं नहीं पता किन्ने ट्रेंड ने बट दे हैव डन एन एक्सलेंट जॉब लाइटिंग द सेट्स द डायलॉग की रवानगी दे हैव डन अ वंडरफुल जॉब सो इस प्रोड्यूसर जिन्होंने फिल्म बनाई आई वुड रेकमेंड दैट पर्सन टू कीप ट्राइंग येस देर इज अ प्रॉब्लम फॉर गेटिंग डिस्ट्रीब्यूशन वाइट हिल भी डिस्ट्रीब्यूशन करती है लेकिन वी डू फीचर फिल्म और फीचर फिल्म भी थिएटर ला के पैसे बनाना अजक इज एन अपहिल बैटल इश्क गरारी एक फिल्म लाई है कि डिस्ट्रीब्यूट की असी और कल ही मैं सनी देना गल करता सी मैं कि वाई डिड यू एक्सैप्ट दैट फिल्म क्योंकि वह इंडिया बैठे से मैं इतने सूँ मैं क्या मैं यू शुडंट हैव टेकन दिस फिल्म बिकॉज वी आर नॉट गोइंग टू मेक एनी मनी वी लूज मनी फिल्म की मार्केटिंग थिएटर का खर्चा अजक बड़े बड़ी चूजी होना पैदा वैन यू डू डिस्ट्रीब्यूशन सो आई एम हैप्पी कि योजे टॉपिक्स के उत्ते फिल्म बन रही ने एंड इट्स ऑल इन मार्केटिंग एक्चुअली आ फिल्म या जीत वीर जी की फिल्म है इट्स ऑल इन मार्केटिंग बट ये है कि यू डोंट गिव अप इट्स अ वेरी हार्ड बैटल ट्रस्ट मी रेडियो तो मैं 1995 हट गया सा लेकिन उस तो बाद मूविया वेची हाँ और मूविया की फील्ड में मैं वेखे है कि इट्स अ वेरी टफ टफ फील्ड खास करके अज करके कि जिन्हों को 2 लाख रुपया आता है वह फिल्म बना बह जाते हैं ईवन रियलटर्स से सिर्फ केले वेचन वाले रह गए बाकी सारे फिल्म बना रहे हैं उत्थे चंडीगढ़ के एंड थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी आई वॉज ऑनर्ड टू बी अमंग वेरी केपेबल पीपल माई सल्यूट अगैन एंड थैंक यू वंस अगैन बॉम्बे दे विच ना एक मराठी फिल्म का प्रीमियर हो रहा सी ते फिल्म थोड़ी वलगर सी फिल्म कंप्लीट होने तो बाद बड़े बाकमाल की गल हुई लोगों ने उस फिल्म के प्रोड्यूसर उस डायरैक्टर उसकी कास्ट में उत्थे रोक के यही गल्लां कहियां वो कन्ना नूं हथ लग गया पर पंजाबी फिल्मों के विच इदां दा दौर नहीं है ये साड़ी शुरुआत नहीं ये साड़ा कितने कितने जिहन दे विच हुआ भी किन्ना कुछ हो रहा जो असी नहीं देखना चाहते साढ़े बच्चे नहीं देखना चाहते साढ़े बच्चियां नहीं देखना चाहदियाँ वो चीज़ा क्यों सिनेमे न हो रहा किसी ना किसी कदम लेना पू ये असी कदम नहीं लिया ये आपा कदम लिया तुसी इत्थे आए एक डायलॉग सरजे इन फ्यूचर जिहड़ियां फिल्मां वड्डियां भी आउणगियां कोई मेकर आए ताकि उन्हां नाल गल्लबात हो सके भी तुसी इदां दा सिनेमा क्यों बनाउणे हो जिहड़ा असी देखना नहीं चाहते पिछे जी एक फिल्म आई सी ओए प्यार हो गया वो डायरैक्टर आदित्य सूद जी साढ़े विच ने 2 मिनट ली प्लीज उस तो बाद कल्याणी साहब थोड़ा एंटरटेनमेंट थोड़ा जहा कर लिया क्योंकि थोड़ा जहा सारे का मूड हल्का कर लिया बड़ी इंटेंस जी गल हो गई सो जसलीन इस तो बाद प्रेजेंटेशन रेडी रखियो प्लीज सत श्रीकाल जी सारे दविंदर जी नाल फेसबुक पर गल होंगी सी तो अज मिलना सीगा सी तो इस तरह मिल पाए जिस तरह मंगी भाजी ने दसिया है ना जी फिल्म बारे मेरा एक क्वेश्चन मैं किसी बारे कोई गलत नहीं कहना किसी बारे कोई नैगेटिव कमेंट नहीं करना मैसेज फिल्म तो कमर्शियल फिल्म फर्क की है कोई दस सकता मदर इंडिया फिल्म आई सी जी सुनील दत्त जी सी फिल्म चली नरगिस जी ने बड़ा अच्छा कमाल का रोल किया अगर नरगिस जी उस फिल्म च ना होंगे या सुनील दत्त जी उस फिल्म च ना होंगे शायद सानू मदर इंडिया का नाम भी पता ना होंगे यही मैसेज फिल्म दलजीत ले आओ नीरू जी ले आओ अनुराग ले आओ मेरे ख्याल अज बाहर तक रश हो जाता ये सिनेप्लैक्स बन जाता मैसेज फिल्म के अपने कल्चर को अगे लियान वास्ते सब तो पहले साढ़े आर्टिस्ट पहल करनी पैनी है वह पहल ना ऑडियंस करेगी वह पहल ना डायरैक्टर करेगा वह पहल ना प्रोड्यूसर करेगा ना राइटर करेगा जिस दिन एक एक्टर कहेगा ना कि हाँ मैं फिल्म बनानी है उस दिन ये फिल्म चलेंगे भी तो दोबारा तो मोड़ आएगा एक फिल्म हूँ बनती भी है जी 1984 दलजीत जी कर रहे हैं सनी मिर्जा
फिर उन्होंने प्रोड्यूस कर रहे हैं तो मेरे ख्याल अनुराग ईशा डायरेक्ट कर रहा है तो वह फिल्म मैसेज फिल्म होएगी पर मैं गरंटी दे सकता कि वह फिल्म आप सब जाएंगे देखने और फिल्म बड़े अच्छे रिकॉर्ड पहला भी दो फिल्म इन्होंने बड़े अच्छे रिकॉर्ड बनाए हैं वो भी फिल्म रिकॉर्ड बनाएगी तो रीज़न की है अनुराग हैगा दलजीत हैगा तो एक बहुत अच्छा पॉइंट हिल प्रोडक्शन जिसका काफ़ी बड़ा नाम है प्रोडक्शन कंपनी अच्छी है फिल्म बनाना तो रिलीज़ करना वेरी टफ जॉब मैं कहना जी मैं फिल्म बना ली मैंने सिनेमे नहीं मिले मैं की करांगा तो सानू एक अच्छा फिल्म बनाने तो पहला पहला तो यह देख लो कि असी फिल्म किन किन्ना वास्ते बना रहे पंजाबी सिनेमा पंजाब का जो यूथ है बिल्कुल डिफरेंट है जो अपना यूथ है वह बिल्कुल डिफरेंट है तो एज एन डायरैक्टर मैं दो फिल्म बनाई जी मेरी पहली फिल्म आई सी मरजावा गुड़ खा के गुरप्रीत घुग्गी जी ने बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला सीगा नौ नोमीनेशन सीगियां मेरिया तीन अवार्ड मैं लेके गया सीगा दूसरी फिल्म मेरी शहरी मान दी होए होए प्यार हो गया है मेरी फिल्म का बजट 1,25,00,000 सीगा जी तो मैं 95,00,000 रुपीज सिर्फ म्यूजिक तो कमाया मेरी फिल्म ने किन्ना बिजनेस किया किन्ना नहीं किया वो मैं उरे डिस्कशन कर नहीं आवाँगा इन्ना जरूर है कि मैं एक दूसरी फिल्म बना रहा अगर वो फिल्म से मैं फायदा होया तो मैं दूसरी बना रहा नहीं तो अच्छ मैं दूसरी फिल्म ना बना रहा हूँ बजट कंट्रोल कर लो आर्टिस्ट न तुसी दस दो अजक एक करैक्टर आर्टिस्ट जोड़ा सानू कभी कहता हूँ यार कि मैं 10,000 रुपया पर डे दे दे यार प्लीज़ आदि काम करना है वह अज की डेट के 50,00,000 रुपया मंगता वह कहना मैंने चाहे एक दिन वास्ते बुलाओ चाहे मैं 10 दिन वास्ते बुलाओ चाहे तुम महीने वास्ते बुलाओ आई डोंट केयर उत्थे एक आर्टिस्ट ने एक अपनी अलग टीम बनाई हुई है वह फोन करते हैं कोई प्रोड्यूसर जाता बिनू को बिनू भाजी फिल्म करनी है तो बिनू ने एक रेट सैट करता उन्होंने नाल दी नाल ही अगे जसविंदर जी कर देने जसविंदर जी ने राणा जी कर देने उन्होंने पता कि साड़ी ऑप्शन दे बंदे हैं मेरे को नहीं गए तो उत्थे जरूर जाएगा तो कितने ना कितने आर्टिस्ट को भी मेरे ख्याल इकट्ठे होने की लड़ है जहाँ तक इस फिल्म की गल हैगी है मैं जिस वास्ते मैं उरे आया हाँ आई लाइक द कॉन्सैप्ट एक कॉन्सैप्ट कोई भी इंसान बुरा तो कह नहीं सकता चाहे इसकी कमियाँ हो चाहे इसकी कमियाँ ना हो दिस कॉन्सैप्ट नैवर एवर वी से नो वी डोंट लाइक इट वी एप्रीशिएट जिन्होंने भी फिल्म बनाई है कोई दसेगा जी फिल्म किन्होंने बनाई है ने और इस तुम मेरे वालों जी उन्होंने बधाई देना जी कोशिश शुरू हो गई है अज उन्होंने मैं जब फिल्म बनाता सी नवनीत जिन्होंने मेल करा दे रब्बा है ना जी धरती काफ़ी फिल्म बनाई हैं मैं तो असं पहला जज जी असिस्ट करते होंगे सके इंडस्ट्री से असी हैंडीकैप लेके असी ट्रेना में चले जाते फिल्म बनाने वास्ते हौली हौली वो साड़ी एक शुरुआत सी फिर एक फिल्म आई फिर दूसरी आई हूँ मैंने लगता कि अगली फिल्म असं होर अच्छी बनावेंगे टैक्निकल फिल्म कितनी बड़ी है फिल्म कितनी छोटी है वह मैटर नहीं करता मैटर ये करता कि तुसी अपना घर फूक के फिल्म बना रहे हो जां किसी का घर फुकवा के फिल्म बना रहे हो क्या उसका पैसा उसनूं वापस मिलेगा अगर ये फिल्म दिखा के मिलेगा तो ये दिखाओ जां कमर्शियल दिखा के मिलेगा तो कमर्शियल दिखाओ ऑडियंस जो देखती है डायरैक्टर वह बनाता है मेरे ख्याल ऑडियंस में चेंज करने वास्ते साढ़े एक्टर में चेंज होना पैना है ऐसी फिल्म मैं बनाने तैयार हाँ अगर मैं ऐसे आर्टिस्ट मिल जाए थैंक यू थोड़ा ज़्यादा समय ना मिल जाए प्लीज प्लीज Thank you.
बहुत कमाल का इन्हों पॉइंट से। अमेरिका तो एक फिल्म मेकर ने रितेश बत्रा डॉक्यूमेंट्रीज बनाई ने उन्होंने तो शॉर्ट फिल्म बनाई ने पिछे जी उन्होंने एक फिल्म बनाई सी इरफान खान को लैके लंच बॉक्स। सो बड़ी कमाल की फिल्म सी तुसी देखिया। इन्होंने गल करी जेड़े इरफान खान ने अपना जो मेहनताना से उस फिल्म के लिए उन्हें सारे चैनल में उन्होंने इंटरव्यू देख के है भी 10 गुणा घट लिया जिन्ना वो मेहनताना आप लेंदे ने। मेरे ख्याल जो पंजाबी एक्टर इदा ने हो जाए इदा कर लग जाए तो करके सिनेमे के आर्ट वर्क आ वो भारू हो जाएगा। थैंक यू जसलीन जी। हाजी प्लीज़ कोई होर सज्जन कुछ कहना चाहते होंगे प्लीज़ सारिया गल्ला बहुत वधिया कही गई। मैं वो मीरा दे रिएक्शन की गल कर ली दिलीप कौर टवाणा ने जो नावल लिखा सी ए मेरा जीवना उहदा जिहड़ा एंड आपां सारे जाणदे आ एट द एंड एक गां दे मूंह दे विच औरत वेख के तुरी जांदी ते उहदा नावल दा एंड हो जांदा। दिलीप कौर टवाणा नूं उह इह सवाल पुछिआ गया वी तेरे जिहड़े औरत पात्र ने नावल दे ते विचारे कदे बणाउंदी मतलब वी तूं इह कद भी वह कहती भी जोड़ा तुम मैंने क्वेश्चन पुट किया जोड़ा रिएक्शन पैदा होया जिमें हम मीरा ने रिएक्शन पैदा किया ज मीरा दे अंदर रिएक्शन जो बोल के गई है इस मूवी दे एंड नहीं पैदा किया। इस पक्षों मैं समझदा भी जोड़ा ये एंड कामयाब आने वो अंदर ये देखो वापस मुड़ के आई है अपना वह विचार देने दे इसने अच्छो पले जे घटनावां दे विचों ही रिएक्शन पैदा कर दिता कि वो इन्ना मतलब कह रही है भी उन्होंने ऐ कर देना चाहिए आप सारे कहने पात्र आह कर देना चाहिए आह कर देना चाहिए पर घटनावां दे विचों जिहड़ा एक रिएक्शन पैदा करना मेरा ख्याल ये भी एक वधिया गल आ। जरूरी नहीं हुंदा भी हर गल एक बोल के नारे दे तौर पर कही जा सकती है वह घटनावां दे विचों ही पैदा की जा सकती उस पक्षों जिहड़ा मीरा का रिएक्शन आ जड़ा वह दे के गई है मेरा ख्याल ये इस मूवी ने पैदा किया इस पक्षों मूवी होर भी कामयाब हो जाती है। मेहरबानी थैंक यू। ਉਹ ਗਰੀਬ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਦਲਿਤ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਇੱਕ ਮੂਵੀ ਬਾਈ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਣਾ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਇਨਸਾਨ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਪਾ ਕੇ ਵੀ ਉਸਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਕਰੋ। ਸੋ ਇਟਸ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਟੂ ਵਿਮਨ ਕਲਾਸ ਬਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮਰਦ ਦੇ ਰੋਲ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਟੈਂਪ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦੇ ਕਿ ਉਹ ਕਿਆਮਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਰੱਖਿਆ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਓਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਸਲੀਨ ਕੌਰ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਹ ਇਟ ਰੀਅਲੀ ਟਾਈਜ਼ ਇਨ ਵੈਲ ਬਿਕੋਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ 'ਚ ਮਿਲਣਗੀਆਂ। ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ 'ਚ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪੋਪੂਲਰ ਜਿਹੜਾ ਪੋਪੂਲਰ ਓਪੀਨੀਅਨ ਹੈਗਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕੈਪਚਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਿਕਸ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੋਸ਼ਲ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ 'ਚ ਮੀਟ ਉਹ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਫਿਲਟੀ ਕਾਨਾ ਚ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਫਿਲਮਾਂ ਬਾਰੇ ਔਰਤ ਨੂੰ ਕਿਸ ਪੱਖ ਨਾਲ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਰੀਸਰਚ ਦਾ ਪੱਖ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਰੀਸਰਚਰਸ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਬਾਰੇ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਈਵਨ ਵਿਮੈਨ ਡਾਇਰੈਕਟਰਸ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਇੱਕ ਕਲੈਕਟਿਵ ਜਿਹੜਾ ਪੋਪੂਲਰ ਓਪੀਨੀਅਨ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੋਟ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਵਿਜੁਅਲ ਆਰਟਿਸਟ ਹੈ ਉਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਯਸ਼ਾਨ ਮੈਮਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਟਰੋਂਗਲੀ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਫਿਲਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖੀਆਂ ਉਹ ਮੇ ਬੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਫਿਲਮ ਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ ਵੀ ਸਿਨੇਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਕਿ ਕੱਪੜੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਫੈਸ਼ਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੋਸਟਿਊਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਾਪੀ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਪਬਲਿਕ ਵੱਲੋਂ
पर उन्होंने हाव भाव उन्होंने रिएक्शन एक्शन उन्होंने बोल बाणी जिहड़ी फिल्मां च असीं देखदे हां ओह साडी सोसाइटी सानूं किसे तरह नज़र आउंदी है सो बहुत ही स्ट्रोंग मीडियम हैगा फिल्म्स. नैक्सट स्लाइड प्लीज. सो मैं पूछा बहुत सारे लोगों नूं स्पैशली जिहड़े लोग बहुत चिरां तो फिल्मां देखते आ रहे हैं सो बैक इन द डे जिहड़े 60s अपने 40s विच ने मिडल एज विच ने सो मैं कहा कि तुसीं फिल्मां नूं उस टाइम विच जिहड़ियां फिल्मां तुसीं देखदे सीगे फ्रॉम 70s उन्हें बारे की सोचते हो एक अक्षर बस सोचो तो मैं दसो कि वट इज़ द वर्ड दैट कम्स इन टू योर माइंड वैन वी टॉक अबाउट वूमेन इन फिल्म एट दैट टाइम. सो द फर्स्ट वन वॉज वायोलेटेड. सो फिर मैं उन्होंने क्या इन्हों समझाओ मैनू वायोलेटेड हाउ यू हाउ इज वूमेन वायोलेटेड इन बैक इन द डे इन द फिल्म्स ट्रीटेड विद इररेवरेंस और डिसरिस्पेक्ट. सो कुछ गाली गलोच अजकल की फिल्मों भी मैं देखा है आई मस्ट एडमिट बट उस टाइम से ज़्यादा सी उसनों एक नीचा दर्जा देना बैटर्ड सो कुटमार की गल होंदी है वीक कमज़ोर औरत. सो बैक इन द डे इस तरह दिखाई जाती सी फिल्मों लोग सोचते हैं जिन्होंने बहुत चिर तो फिल्मों देखिया ने टू बी प्रोटेक्टेड. सो उन्हों का अपना वजूद नहीं है पर उन्होंने प्रोटेक्ट करने की कोशिश दिखाई गई है फादर ब्रदर बाद हसबेंड उस तो बाद बेटे. So she's always under their influence or protection. They never get a chance to get out of their shell. So ek unnu barrier ek shell de vich oh hege ne. They don't have an identity. So don't have a self identity. So hun diyan filmaan de vich ki ho raha jehdi film assi dekh rahe ha ya younger generation dekh rahi hai oh ohde layi kede shabd use kite jande ne. Exuberant, so बहुत ज़्यादा energy आजकल दे heroine दे विच actress दे विच today's actress sorry I think everybody can hear me honey thank you bubbly so very bubbly pleasant modern so ए शब्द use किया गया drinking openly so काफी जड़ी open society है साड़ी वो दिखाने की कोशिश है आजकल दी popular films दे विच so they're drinking smoking not that much but drinking and they have boyfriends so they that's shown clubbing so they go to club they enjoy the dance so on and so forth and strong and independent but very upper wale tusi dekh sakde ho bahut zyada adjective use kite gaye ne so strong and independent apan nu kat sunen nu milta hai. Next slide please. So how do you feel about this portrayal? So maine bhi pucha ki okay tusi aha aurat di picture dekh rahe ho aaj kal cinema de vich देख रहे हो पर उसके बारे में की सोचते हो तुम्हें कितना फील होता है कि वो बबली एग्जुबरेंट यू नो इन नाइस क्लोथ्स प्लेजेंट पर्सनालिटी उसके बारे में की सोचते हो कि तुम्हें लगता है. तो कहते हैं कि इवन दो उन्होंने दिखाया जाता है मोर इंडिपेंडेंट लेकिन सानू फील होता है कि वो सिर्फ एक एंटरटेनमेंट का सोर्स ने या आइटम ने फॉर द मैन अंडर द कंफाइंस ऑफ सोसाइटल नॉर्म्स. सो इवन दो जेडी लेडी और मॉडर्न है प्लेजेंट है बट कभी भी सोसाइटी के नॉर्म्स के अंदर है अजे भी उसका हसबेंड उन्हें प्रोटेक्ट कर रहा है किसी तरह. सो वो बैरियर हजे भी हैगा जेड़ा पहला सीगा. सो समबडी सैड सिंपली आई डू नॉट लाइक दिस पोर्ट्रेयल एंड दिस वाज अ वुमन हु वाज अबाउट इन हर लेट 50s शी सैड मैनू ये चंगा नहीं लगता क्योंकि बहुत ही घट एग्जाम्पल्स ने जिथे लेडीज सच्ची चेंज मेकरस ने या उन्होंने कुछ क्वेश्चन किया है या कुछ अगे बढ़िया ने अगवा बदू ने अदरवाइज देयर जस्ट मियर पोर्ट्रेयल ऑफ एंटरटेनमेंट और सेक्सुअल आइटम्स इन द पिक्चर. सो कुछ कुछ फिल्मों की उन्होंने गल की जी उन्होंने चंगी लगी जिसे उन्होंने थोड़ी चेंज मिली. सो गल हुई एक कुड़ी पंजाब की जी अजकल की फिल्म अज के रांझे एंड अ लिटिल बिट अबाउट सिंह वर्सेस कौर किसी ने मैंशन किया मैं उन्होंने एग्जैक्टली एग्री नहीं करती बट ये फिल्मों की लोगों ने गल की कि उन्होंने चिन्ह में लगे कि जी लेडी से थोड़ा स्ट्रोंगर पोर्ट्रेयल से. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. सो रंजन सिंह नागराज स्टूडेंट हैगी है एंड ये स्टूडेंट है यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन की. इन्हें 2010 के विच एक पेपर लिखा एंड द सोर्सेस फाउंडेशन इंटरनेशनल पेपर पब्लिश होया. इसने एक फिल्म की गल की जिसका नाम है जी आई एम. सो आई थिंक सारे ने फिल्म देखी है. इन 2000 असं कहने कि जी साड़ी फिल्म इंडस्ट्री है जी आई एन आई पॉपुलर हुई उस तो बाद देयर इज एन इनफ्लक्स ऑफ फिल्म्स तो साड़ी फिल्म इंडस्ट्री फिर जाग उठी राइट. सो जी आई एन बारे सिमर ने जी मेन पात्र है सिमर उसके बारे रजनप्रीत गल करती है कि उन्होंने कितना लग गया राइट. सो स्टिल स्टक इन पंजाब
पात्र सिमर सी शुरुआत विच ओ कैनेडियन है ओ इंडिपेंडेंट है ओदी अपनी सोच है संगे जेड़ा मुंडा है ओदे नाल ब्याह करा के कैनेडा आवे ओदे नाल रहे राइट बट टुवर्ड्स दी एंड की हुंदा है कि पंजाबी नेशनलिज्म दे करके ओ पंजाब दे विच रहंदी है पंजाबी अपने हस्बैंड दी शरण दे अंदर ओ अपनी इंडिपेंडेंस लॉस कर दंदी है ते ओ सिमर तो शंभू बन जांदी है सो जेड़े साडे यूथ आ की सोचदा इस बारे ओ सोचदा है कि कोई गल नहीं बनी सच्ची गल नहीं हैगी क्योंकि ओदी फ्री थिंकिंग कित्थे गई ओदी इंडिपेंडेंट थिंकिंग कित्थे गई तुसीं उहनूं फिर जाके उत्थे ही खड़ा कर दित्ता सो इवन दो फिल्म बहुत पॉपुलर सीगी लोकां ने बहुत लाइक कीती पर जिहड़ी विद्यार्थन सी ओहदा ओपीनियन सी इस बारे नेक्स्ट स्लाइड प्लीज सो जिहड़ियां ट्रू स्टोरीज ते बेस्ड साडे कोल फिल्म्स ने अज दी जिहड़ी असीं फिल्म देखी दैट्स बेस्ड ऑन अ ट्रू स्टोरी करैक्ट इज दैट राइट दैट्स बेस्ड ऑन अ ट्रू स्टोरी सो जिहड़ी ट्रू स्टोरी दे विच इक पंजाबण दिखाई जांदी है फिल्मां मेड ऑन ट्रू स्टोरी बट प्रोजेक्टिंग पंजाबी विमेन किस तरह दिखाई जा रही है कोई भी तुसीं लिस्ट कर लो जिहदे विच विमेनस इशू की गल होवे विमेनस फिल्म्स की गल होवे डोमेस्टिक वायलेंस की गल होवे एक फिल्म तुहानूं जरूर मिलेगी जिहदा नाम है प्रोवोक्ड सो प्रोवोक्ड हैगी ट्रू स्टोरी इट्स बेस्ड ऑन किरणजीत आलूवालिया जिन्हें अपने हसबेंड नूं साथ दित्ता सी आफ्टर 10 ईयर्स ऑफ लिविंग अंडर डोमेस्टिक वायलेंस सो एक सच्ची फिल्म हैगी हैवन ऑन अर्थ की गल हुई डोमेस्टिक वायलेंस की है सो एक पंजाबण एक जिहड़ी ट्रू स्टोरीज या आइडेंट रियल लाइफ या रियालिटी बेस्ड मूवीज दिखाई जाती है शी इज ऑलवेज सम हाउ लिंक विद डोमेस्टिक वायलेंस ए असी फील करते हैं नेक्स्ट स्लाइड प्लीज सो आई जस्ट वॉन्ट टू मैंशन अ फ्यू फिल्म मेकरस जिन्होंने विमेन बेस्ड फिल्म बनाइया जिन्हें आप औरत ने उन्होंने औरत को पोर्ट्रेट किया उन्होंने संघर्षों को पोर्ट्रेट किया कई बार हंसी मजाक ना पोर्ट्रे किया कई बार सीरियस इशूज ना पोर्ट्रे किया बट बड़ी सक्सैसफुली पोर्ट्रे किया गुरिंदर चड्ढा ये ब्रिटिश बॉर्न ने ब्रिटिशर ने पर इंडो कनेडियन पंजाबी इन्होंने रूट्स ने इन्होंने फिल्म तुम्हें देखी होनी सिंगल बैंडेड लाइक बैसो सो हैज एवरीबॉडी सीन दैट फिल्म बैंडेड लाइक पाजी ऑन द बीच यस ऑल दोस फिल्म्स सो इन्होंने एक कॉमिक लाइट हार्टेड वे नाल एक जी कुड़ी सी जी फुटबॉल खेलना चाहती है तो परिवार बहुत रोकने की कोशिश कर रहा है कि वो आलू गोभी बनाने के ब्याह करावे सो वो दिखाने की कोशिश की है सो शी इज वन ऑफ द पायनियर विमेन्स इन्होंने बहुत ही पाथ ब्रेकिंग फिल्म बनाई ने नेक्स्ट स्लाइड प्लीज दीपा मेहता अपनी साड़ी कनेडियन फिल्म मेकर एंड शी इज बेस्ट नोन फॉर हर एलिमेंट एस्ट्रोलॉजी सो इन्होंने तीन फिल्म बनाई से उन्होंने कलेक्टिवली एलिमेंट एस्ट्रोलॉजी कहते हैं फायर वाटर एंड अर्थ जो तुम फिल्मा देखिया ने तुम देखोगे कि बहुत ही औरत के जेडे विमेन बेस्ड फिल्म ने जेडे पक्ष उन्होंने ज्यादातर छेड़े नहीं गए या कोई होर टचा उन्होंने बहुत खूबसूरती पेश किया हाईली डेकोरेटेड फिल्म मेकर ऑर्डर ऑफ कैनेडा ने मिले वेरी स्ट्रॉन्ग फीमेल ओरिएंटेड सब्जेक्ट ने रिसेंटली इन्होंने फिल्म आई सी मिडनाइट चिल्ड्रन वेरी क्रिटिकली एक्सप्लेन नेक्स्ट स्लाइड प्लीज सो इस अंतोष कौरी फिल्म मेकर ने इन्होंने बॉम्बे के बहुत बड़े बड़े फिल्म मेकरस गल की है सो मैं इन्होंने इंटरव्यू पढ़ रही थी August 16, 2010 ऑन sixchick.com सो इन्होंने पूछा गया कि तुम पहले वूमेन प्रोड्यूसर हो पंजाबी इस बारे की कहना चाहते हो सो इन्होंने कहा कि जो असं प्रोफेसनल है तो सारे लोग सीरीयसली लेंगे बट एलीमेंट्स है सोसायटी के जोड़ा एक औरत पॉजिटिव तो पावरफुल रोल में नहीं देख पाते सो उन्होंने एक गल पॉइंट आउट की पर उन्होंने कहा कि चेंज मैं जरूर देख रही हूँ अपनी जर्नी के थ्रू थिंग्स चेंज एंड आई एम श्योर देयर इज अ बेटर फ्यूचर अहेड फॉर विमेन एंटरप्रेन्योर्स प्रोड्यूस भी करने के काबिल ने और ये चेंज आ रही है सो इस दे नाल आई थिंक नेक्स्ट स्लाइड प्लीज आई विल फिनिश माई प्रेजेंटेशन तो सारे का उन्हों का स्पेशली धन्यवाद करना चाहिए जिन्होंने अपना ओपीनियन दिता है उन्होंने नाम नहीं है बट रियली बस प्रोग्राम बिल्कुल खत्म बिल्कुल किनारे ते है मैं अमिंदर तुसी प्लीज आयो लास्ट दे विच कोई होर सज्जन कुछ भी बोलना चाहता हो प्लीज जरूर
मेरा नाम रविंदर दोसांझ है। तो मैं सारी जड़ी डिस्कशन है बहुत इंजॉय की, अलग अलग वक्त तो सारे ने अपने विचार दिते है। मैं एक्चुअली क्योंकि अपनी बहुती जिंदगी एटलीस्ट कैनेडियन जिंदगी जड़ी है वह एक्टिविज्म ज़्यादा गुजारी हैगी, औरतों के राइट्स के वास्ते लड़द्या हो। सो जो मैं इनू देख रही सी फिल्म न, मेरे दिमाग में जड़िया गल् चल रही सी सगिया भी असी इदा दिल्म जगिया ए होए या होर जड़िया फिल्मों के बारे असं गल कर चुके हैं भी उन्होंने लैके असं की कर सकते हैं। सानू एक बहुत सोहनी डिपिक्शन हैगी है भी की सोसाइटी विच की हो रहा, कला इंडिया विच नहीं हो रहा, इत्थे इस सोसाइटी विच भी जे असी देखिए तो बहुत कुछ बहुत सारिया चेंजेस लियाउन वाली हैं, स्पेशली औरतों की जिहड़ी हालात है इत्थे उहदे विच। सो मैं ये सोच रही सी भी असी कित्थों चेंज लिया सकते हैं, की कर सकते हैं। एंड एक सब तो पहला तो मैं बहुत खुशी हुई भी अपने कम्यूनिटी के विचों खास तौर पर जड़े तुसी मेल पॉपुलेशन आ तुसी इंटरस्ट लैके इस किस्म के सबजैक्ट के उत्ते तुसी देखन वास्ते आए, इस चीज़ की मैं बहुत खुशी है। क्योंकि आम तौर पर जे असी आउंदे हां औरतां आ जांदियां, आदमी बहुता इंटरस्ट नहीं लैंदे, पर जिथे मैं इस चीज़ की बहुत खुशी हुई है भी तुसी आदमियों ने इस चीज़ में इंटरस्ट लिया। मैं ये सोचती सी भी जे नाल तुहाडियां वाइफ्स आई नो कुछ ने आए आ और बहुत चंगा मैं महसूस होया, पर जे तुसी उन्हां नूं भी नाल लैके आउंदे तां मैनूं होर ज़्यादा खुशी होंदी। क्योंकि असी इंडिया महिला एसोसीएशन अज तो कई साल पहला स्थापित कीती सीगी और उहदे विच जदों असी शुरू कीती सीगी इत्थे भी चरणपाल होनी बैठे आ, मक्खन देव होनी बैठे हुए आ, होर यू नो बहुत सारे आदमियों ने भी साडा साथ दिता, साडे स्टेजां दे उत्तों भी आके बोले, लेकिन असी खास तौर पर कोशिश की भी असी आदमियों नूं भी नाल लैके चलना, क्योंकि साडी जिहड़ी लड़ाई आ उह आदमियों की औरतों की लड़ाई नहीं गी, वह साडी सांझी लड़ाई आ भी असी अपने परिवार किस तरह स्ट्रोंग बनाने हैगे। सो अगां तो जदों भी तुसी आओ तो कोशिश करो, मैनूं पता भी असी अपने बच्चों नूं तां कह नहीं सकते कि तुसी नाल जरूर चलो, कई बार मनदे तुहाडा कहना कई बार नहीं मनदे, पर अपने जीवन साथी जिहड़े हुंदे उहनां नूं थोड़ा जिहा मनाउणा सौखा हो जांदा। मैं भी कोशिश कीती सी वैसे आउण तों पहलां अपने हसबैंड नूं पुछण दी भी तुसी भी चलो नाल, लेकिन उहनां दा अज होर जरूरी काम सी उह नहीं आ सके तां मैं आई। सो मैं तुहानूं कहूंगी जिहड़ा चेंज आ उह इक इक इनसान जिहड़ा ना उह चेंज लिया सकदा। आई डोंट थिंक भी असी वेट करना भी कोई जाना होर चेंज करे या कोई बहुत सारे इकट्ठे लोग हो के चेंज करन, कोई आइडियाज़ जड़े जे फिल्म कोई बनाउंदा कई बार एक बंदे दी दिमाग दे विच कोई आइडिया आउंदा ओह उहनूं लैके होरना नाल गल करदा फिल्म बनदियां। इसे तरीके कोई चेंज लियाउणा आ कोई ऑर्गनाइजेशन बनाउणी आ तुसी एक बंदा भी शुरू कर सकदा। सो जिन्ने जने असी इत्थे बैठे असी जाके दस दस बंदियां नाल होर गल करिए, उहनां नूं उत्साहित करिए, नैक्सट टाइम जदों कोई मौका मिले दस जने होर नाल लैके आईए, तो प्लीज़ नाल लेडीज़ नूं भी लैके आओ तां कि उह भी घर जाके भी कई बार असी आपस विच भी एक दूजे नूं स्ट्रोंग बनाउने आ। जदों अज तो कई साल पहला मेरे हसबैंड जाके स्टेज तो कोई गल करदे सी ना, जे घर आके उन्होंने वो काम नहीं करना तो मैं कहना तुसी कल स्टेज ते जाके नहीं बोल सकते जब तक तुसी घर पूरा काम नहीं करदे। सो तुसी एक दूजे नूं भी स्ट्रोंग बना सकते हैं, आदमी औरतों नूं बना सकते हैं, औरतां आदमियों नूं भी स्ट्रोंग बना सकते हैं। दैट्स ऑल। हाँ जी, जिहड़ा एक दूसरे का साथ देना चाहे वो हसबैंड वाइफ का, भैन भरा का, बाप बेटी का। मैं छोटे पिंड तो हाँ इंडिया तो, पिंड साडा वैसे फगवाड़े दे कोल सी, पर 1979-80 दे विच मेरे डैड ने फैसला लिया भी मैं अपनी कुड़ी नूं शहर भेजना बी ए करवाउणी आ। मैं अपने पिंड तो कल्ली कुड़ी सी, बाइक ते बाइसिकल ते जाणा। मेरे बाबा जी 4 महीने नहीं मेरे डैड नाल बोले सी, कहिंदे इहनूं जज लवाउणा, तहसीलदारी करवाउणी आ, इहनूं शहर भेजदा आ, कल्ली कुड़ी शहर नूं जाणी, तैनूं संग नहीं आउणी। सो फिर चाहे आपां हिस्टरी दे पिछे जाइए,
इतने आके जब मैं कैनेडा आई मैं फिर वैसटर्न मूविया देखिया भी अर्ली 1900s देर वॉज ऑलवेज चाहे तुम आस्ट्रेलीयन सागा दिया मूविया देख लो चाहे वैसटर्न बनैनसा कुछ भी इदा दिया मूविया देखते हो हमेशा हमेशा जदों भी चाहे वह जिदा कह लो कि पिंड के सरपंच की डॉटर है इतने वह थोड़े जरा रेंचर है वो डॉटर है देर इज ऑलवेज अ मैन बिहाइंड अ वोमेन एज अ फादर एज अ अंकल जे आप अपनी अमृता शेरगिल की गल करिए जी कि अपनी साड़ी इंडियन एमली कार है साड़ी इंडियन जॉर्जिया अखीफ आ असी उस बेचारी बारे बहुता ज़्यादा नहीं जानते वो चाचा जी ने ते उदे डैड ने उन्हों आर्टिस्ट बनाया 16 साल की उम्र दे विच ओहो फ्रेंच आर्टिस्टां दे नाल फ्रांस सलोन की मैंबर सी यंगेस्ट मैंबर इन द हिस्टरी सो ते ओ साडी अमृता शेरगिल उहदे पिछे भी मर्द का हाथ डैड का तो चाचे का हाथ से सो असी जो असी इदा दे इशू दे फिल्म देखते हैं असानू उस इशू नू अपना इशू समझ के फिर उत्ते इकट्ठे होकर काम करना चाहिए हम मैं भाजी हरभजन सिंह होना कहूँगी कि वो साडे नाल दो अक्षर सांझे करन भाजी उन्होंने दा भी साडी पिठ उत्ते स्टूडियो 7 दी पिठ उत्ते बहुत वड्डा हाथ है सानू हर वेले गाइड करदे ने जदों भी असी कोई इवेंट करनी हुंदी है ते अपना टाइम साडे नाल जरूर पाउंदे ने भाजी हरभजन गए सत श्री अकाल जी पहला तो मैं थोड़ा बहुत बहुत धन्यवाद करदा कि तुसी अज इस मौके ते माँ फिल्म मैं थोड़े नाल तो अज नहीं देख सकिया पर जो जिस तरह आस्ट्रेलिया दे विचों लड़की ने यह बनाई आ इस तरह दियां फिल्मां बहुत घट उत्साह मिलता भी कोई चांस चुके जो भी असी प्रोड्यूसर कोई ना भी कोई कम करते ना असी सिर्फ अपने पैसे ही देखते हैं भी साडे रिटर्न कित्थों आने वो एक तरह की गलत चीज़ भी है एक तरह तुसी जदों कोई भी पैसा चकते जब तक सक्सैसफुल नहीं होंगे ना जब तक कि तुसी इदां दा कोई चांस नहीं चकते असी मावां ठंडियां छावां फिल्म बनाई सी एक वह प्योरली मदर दे रोल दे उसने किस तरह अपने द्योर नूं पालिया भावें मावां ठंडियां छावां सी पर उहदा द्योर दे नाल सीगा भई उहदे द्योर ने उसदे हसबैंड नूं मार दित्ता सी ते ओहो ओदी जिहड़े तरीके नाल ओह स्टोरी सी ओह जाने के पूरी टॉप तक पहला तो लैके तुर तक वो माँ दे बेस ते सी पर उस वेले फिल्म सानू उस स्टोरी दे नाल नाल होर चीज़ां बहुत बनिया पईआं क्योंकि साडी ओह फिल्म नहीं पीदा सिर्फ ना ही सी मावां ठंडियां छावां स्टोरी सानू बदलनी पई सी क्यों उस वेले सतीश कौल चलदा सी राजा महाराज चलदा सी मेहर मित्तल चलदा सी जद तक असी ओह बाकी दे आर्टिस्ट नहीं पाए मावां ठंडियां छावां कोई खरीदना सी ते ओह जदों असी एज ए प्रोड्यूसर बनाउंदे असी उहनां दे एक तरह दे डिस्ट्रीब्यूटर दे थल्ले लग जांदे आ भई मेहर मित्तल नूं मोहरे लिआओ मेहर मित्तल दा सानूं पता भी नहीं सीगा भी उहदा की रोल असी पाउणा ओह नाले नाल अपनी आपे लिख जांदा मैं आह करना आह करना आह करना ते इस तरह हुण जिहड़ा प्रवोक फिल्म दी तुसीं गल कीती आ ओह प्रवोक फिल्म इस करके बन सकी क्योंकि उहदे पिछे प्रोड्यूसर बहुत तकड़ा सी दीपा मेहता फिल्म एक वूमेन बेस्ड बना सके क्योंकि वो मगर पैसा बहुत है वो फिल्म चले या नहीं चले डिस्ट्रीब्यूटर खरीदी और खरीदी वा पर सानू असी जो फिल्म क्लब बनाया सी पिछले साल असी मौका देना चाहते हैं कि जेडे पांच पांच मिनट के इदा का सबजेक्ट मोहरे दस दस मिनट के मोहरे सबजेक्ट कढ़ सकते हैं वो असी अपनी कम्यूनिटी मोहरे लिया सकते हैं भाई ए चीज़ा करो ए चीज़ा थोड़े लिए गलत चीज़ा जिस तरह भैन जी हमने दस्या भी जदों तक असी अपने पार्टनर अपना पूरा हिस्सा नहीं बनाते असी अपने आप घर के गलां ये कम नहीं करते तो उदों तक असी सक्सैसफुल नहीं हो सकते मैं इनकरेज करदा मोर वूमेन इतने वैनकूवर अपने कोल इन्ने फिल्म मेकरस आने टी वी शोज़ भी है तो उन्होंने वूमेन बेस्ड सबजैक्ट मोहरे लैके आओ तो कि क्योंकि ये असी आइडियाज आते एज ए प्रोड्यूसर जोड़े असी साढ़े को आइडियाज होंगे वो सारे जो डेली लाइफ है ना उन्होंने छोटा छोटा सब्जेक्ट कढ़ के उत्ते फिल्म बनाई दी है स्टोरी लिखी दी है मैं बहुता टाइम थोड़ा नहीं लेंदा होया इत्थे ही आपका बहुत बहुत धन्यवाद करदा तो असी इदा दियां फिल्मां गाहां तो भी लाउंदे रहांगे तो भी असी इनकरेज करांगे तो अपने साथी नूं नाल लैके आओ तो अपने होर मित्र दोस्तों नाल लैके आओ थैंक यू
हाँ जी हम अपने बिच प्रोफेसर अवतार सिंह बिरदी आए हो जी तो दो मिनट लिए थे गल समझ कर थैंक यू वेरी मच जी सचमुच आ जगह मैं इन्नी प्यारी लगती है कि जो भी नवल होना का मैसेज आता कि इतने अस कुछ कर रहे हैं तो मेरा मन इधर खिंचया आता कि हाँ इतने जाके मैं बहुत कुछ सीखना है नो डाउट मूवीज़ ने जिंदगी दे उत्ते सारे दे बहुत प्रभाव पाया पर मेरे उत्ते बहुत बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पाया मैं जो निचोड़ कढ़िया अज तो करीब 25 साल पहला कि मूवीज़ राही बहुत कुछ सीखने मिलता इहदा सलूशन की है सलूशन अल्टीमेट एक निकलिया कि एजुकेशन जब तक एजुकेशन नहीं ना आती तद तक असी अगे नहीं बढ़ पाते एजुकेशन नाल गरीबी दूर होंगी है एजुकेशन नाल समाज के सुधार आता और मैं ये फील्ड चुन लिया एजुकेशन का और मैं करीब 24 साल तो यह काम कर रहा एजुकेशन के फील्ड में और बहुत स्टूडेंट मेरे पढ़ के बहुत अगे अगे पहुँचे इंग्लिश सीखे या जो भी मेरे को सीखे हर सबजैक्ट के जो भी मैं उन्होंने शेयर कर सकिया पर अच्छ मैं बड़े ही अच्छे विचार मिले बड़ा कुछ नवं सीखने मिले इतने आके और हमेशा ही मिलता है कि जिमें मीरा जी कह के गए कि ये कुछ दिखाओ तो सही भी यदा एंड का वो की होना चाहिए भी मैं करा तो की करा मैं दसो अगे गाइड करो दैट वॉज वेरी गुड ऑन दिस पार्ट फिर आदित्य सूद उन्होंने कहा कि मूवी के वाकई आर्टिस्ट वो होने चाहिए है कि यार जिन्होंने वो कमर्शियली वो पॉपुलर हो जाते हैं और वो शुरुआत करने का जो नवा होर पॉइंट मिले होर बड़े सारे ने वैल्यूएबल कमेंट्स दिए है और मैं वाकई सुखी भाजी और नवल जी उन्होंने इस लिए बहुत बहुत मुबारक दिना कि इन्ना वधिया प्लेटफॉर्म इत्थे रखिया मूवी देखो एक शोले आई सी और एक बाकी होर कई फिल्म आ डायलॉग्स डायरेक्शन आर्टिस्ट का वो कला उन्हों प्रेजेंटेशन करनी दैट मैटर्स ए लॉट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कला बहुत दूर की चीज़ है आज हर बंदा ही कलाकार बनिया फिरदा तो हर बंदा ही डायरेक्टर बनू फिरदा मेरा बुरा ना मानना लेकिन जब तक उस चीज़ को बंदा घाल ज ना घल जाए तब तक वो सोना निखर नहीं सकता नहीं बहुत हार्डवर्क चाहिए और बड़ी वधिया गल कही सी दविंदर ढिल्लों जी ने कि एक केले वेचन वाली सिर्फ रह गए हर बंदा फिल्म बना रहा शायद ये बहुत कुछ उन्होंने अपनी परसनल एंटरटेनमेंट होंगी है तो परसनल रंग रलियां भी ने मैं खैर समा बहुत नहीं लेंदा बहुत बहुत मुबारक हरभजन गिल जी ने भी और सारे इतने इन्ने विद्वान और इन्ने पढ़े लिखे इंटलैक्चुअल्स और इन अहम शख्सियत दर्शन हुए मैं सारे का बड़ा धन्यवाद करदा और वाकई असं एक मुहिम लैके आईए तो मैं अंग्रेजी सिखाता जी मैं एजुकेशन का पला फड़ रहा इतने भी कपूरथला शहर मेरा है उत्थे भी मैं एक रेवोल्यूशन लैके आता कि 40-40 किलोमीटर दूर तो मेरे को लोग इंग्लिश सीख आते और इतने भी मैं नवी लीप आई कि जिते फ्री स्कूल च लोग जाते सी वो मेरे को आने लगे और बड़ा ही अच्छा काम वधिया चल रहा और मेरी सत्तवीं अठवीं दो किताबा आ रही मेरे पंजाबी दे नावल चल रहे हैं एक दिल्ली का बाज और एक मेरा तलाक इंडिया तो कोई कुड़ी आई हुई है तो मैं इदा लिख रहा कि पंजाबी की एग्जैक्टली इंग्लिश वो बनी होएगी ता कि वो दोनों ही सैट लल्लन ते नाले इंग्लिश सीखी जाए तो नाले वो टचिंग स्टोरी है एक लड़की की सो सारे मिलकर उपराला करिए मैं बहुत इतों प्रेरणा मिलती है आई फील माई सैल्फ ऑनर्ड एंड वेरी लकी दैट आई एम अमंग यू थैंक यू वेरी मच थैंक यू सुखी भाजी थैंक यू मदर जी थैंक यू ऑल ऑफ यू थैंक यू हाँ जी अज की शाम का मेरा अपना कंकलूजन है जिस बारे आप सारिया ने गल की है अवेयरनैस चाहे वह चंगिया मूविया बनाने की चाहे वह डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूशन की चाहे वह वधिया डायरैक्टर की चाहे वह किसी भी चेंज की चाहे वह एक्टर लैवल से डायरैक्टर लैवल से किसी भी चेंज की कहानी सी गल सी असी अज की उस तो अज असी अवेयर हुए हैं सानू पता लगा कि एक घाट है साडे च जदों असी अपनी घाट अपनी वीकनेस देख लग जाने उदों असी सब तो चंगे तो स्ट्रोंग इंसान बन जाने सो मैं हुण अज दी शाम इत्थे ही खत्म हुंदी नवलप्रीत कोई होर भी आके हाँ जी सर हाँ जी भाजी हाँ जी
मैं वैसे पिक्चर बहुत घट देखता, इतने कैनेडा मैं पिछले महीने आया, लास्ट मंथ आया। पंजाब दे विच किसी बस च बैठे धक्के जट एंड जूलियर वगैरह कोई पिक्चर जिहड़ी है बस च बैठे दिखा देंदे सी, देखनी पै जांदी सी, देखदे सी। मैं काफ़ी गंभीरता हंडाई है, तुसी सारिया ने जिस तरह के शब्दावली वरती गई है। मैं पहला तो थोड़े जे लाइटर मूड दे विच गल करदा। मैं समझदा कोई कोई पिक्चर देखदिया, डॉक्यूमेंट्री फिल्म देखदिया, हर एक का अपना नज़रिया। कमेंट्स ने वक्रे वक्रे कमेंट्स आते हैं, हर एक का अपना अपना नज़रिया। कोई ट्रेन दे विच दो तीन जने बैठे जाते सी, वो कोई किसी खेत दे विच कोई तित्तर बोलिया, उहदे बारे उन्होंने कमेंट्स किसी ने ले भी यह की कहिंदा। एक बहुत धार्मिक जा आदमी सी, वो कहिंदा भगवान तेरी कुदरत, ये कह रहा भगवान तेरी कुदरत। उस चीज़ नूं एक पहलवान बैठा सी, वो पहलवान नूं पुछिया भी ए तुहाडे मुताबक की कहिंदा, वो कहिंदा मेरे मुताबक कहिंदा भी खा बदाम कर कसरत, खा बदाम कर कसरत। सो आ नज़रिया सी। मैं सारे बुलारिया नूं सारिया नूं सुनिया, मेरा दिल करदा सी मैं इहनूं समराइज कर दियां। पहली चीज़ तां कईआं ने इह कहा कि बहुत इहो जी मूवी नूं देखण वाले बहुत घट ने, बहुत थोड़े ने। उन्हां नूं इह इकट्ठ जिहड़ा बहुत थोड़ा लगदा सी, मैनूं इह इकट्ठ लखां दी गिणती च लग रिहा, इह मेरा नज़रिया। इस दे विच कलाकार बैठे ने जिहड़े लखां लोकां नूं रिप्रजेंट करदे ने, इस इकट्ठ दे विच सोशल वर्कर बैठे ने जिहड़े लखां लोकां नूं रिप्रजेंट करदे ने, इस इकट्ठ दे विच कोई राइटर बैठे ने जिहड़े अपने शब्दां दे राहीं, अपणियां किताबां दे राहीं, अपने विचारां दे राहीं हज़ारां लखां लोकां नूं प्रभावित करदे ने। और इह इकट्ठ मैनूं मेरा अपना नज़रिया, यह थोड़ा जा नहीं, यह लखां लोकां दा इकट्ठ। दूसरा जिहड़ी इस डॉक्यूमेंट्री पिक्चर दे बारे कमेंट्स जिहड़े सुन नूं मिले, वह ज़्यादा गल औरत दी मर्द दी, औरत दी मर्द दी कीती गई है। पर यह डॉक्यूमेंट्री पिक्चर नूं देख के मेरा विचार यह नहीं है, कोई औरत मर्द का कॉन्फ्लिक्ट इहदे विच नहीं दिखाया। जे एक प्रिविलेज्ड क्लास ते डिप्राइव्ड क्लास जिन्हों दबी कुचली क्लास कहने आ, उस दी गल उस दा गैप दिखाया। एक औरत ते भी तशद्दद करदी है, जे औरत कोई तशद्दद सह रही है उहदा पति भी सह रहा है, उसके पति के उत्ते भी होया है उन्नी ही तकलीफ उसके पति नूं भी है जिन्नी उस औरत नूं है। फिर औरत ते मर्द दा कन्फलिक्ट वाली तो इहदे च कोई गल ना हुई। मैडम वापसी आके बोल के गए बई उस औरत नूं ए करना चाहिदा सी, उहनूं ए करना चाहिदा सी, उह नहीं बोल के गए भी उहदे मर्द नूं जे उह नहीं सी कर सकदी, उहदा पति जिहड़ा वो कुछ कर सकता सी ते वो की कर सकता सी उहदे बारे नहीं कहा। कोई औरत ते मर्द वाली गल नहीं मैनूं लगी, ये एक प्रिविलेज्ड क्लास, दूसरी क्लास जिहड़ी डिप्राइव्ड क्लास है, ओपेस्ट क्लास है, दबी कुचली क्लास नूं बिलोंग करदे एक कैटेगरी है, उहदा दोहां दा गैप जिहड़ा बहुत ही वधिया ते सुचज्जे ढंग नाल दिखाया गया। मैं इस गल दी वधाई दिना। तो जिस तरह का कम ये गल करते हैं कि भी इस तरह के प्रोग्राम दे विच घट बंदे आते हैं, थोड़े बंदे आते हैं, पर जिहड़ा एक आम हवा के रुख के खिलाफ उल्ट जिहड़ा चल के कोई कदम पुटने कोई सौखे नहीं होंदे।
बहुती गल बहुती चीज़ बाजारू बनी हुई है, चाहे सिनेमिया दे विच है, चाहे टीवी दे उत्ते है जा रेडियो दे उत्ते है। वैसे कई बुलारे बोल के गए ने वो बाजारू बने भी क्यों ना, जे पैसा पूरा होंगे तो वो पिक्चर अगे बनती है तो अगे चलती है। मेरा एक सुजैशन है, ठीक है इस तरह का वधिया मैसेज पहुँचाने वास्ते भी कोई रस्ता होंगे। कौड़ी दवाई नूं सीधा कोई नहीं खाता, वो कौड़ी दवाई नूं कैप्सूल च पा दें, कैप्सूल च पा दो कौड़ी दवाई भी जिहड़ी है वो चली जाती है, हजम हो जाती है, वह असर कर जाती है। ठीक है मैसेज कन्वे करन वालियां जां इस तरह दियां गंभीरता वालियां पिक्चरां जिहड़ियां डाकूमेंट्री फिल्म्स ने जिहड़ियां उन्हों बनाउण दे नाल उस दे साइड ते कोई थोड़ा हासा मजाक थोड़ा जा उस नूं किते लाइटर मूड दे विच भी ले जांदे तां कि उन्हों जिहड़ा हैगा बच्चे भी लेडीज़ भी ते उन्हां दे नाल परिवार दे मैंबर होर भी कोई किसी हिस्से इंजॉय करता कोई किसी हिस्से इंजॉय करता उस हिस्से इंजॉय करते करते उन्होंने मैसेज कन्वे हो गए। पंजाब दे विच मैं देखिया कई जिहड़े औखे रस्तियां ते चलण वाले औखे कोई लिटरेचर पढ़ाउण तो पहले कहिंदे सी हीर रांझे दा चिट्ठा पढ़ा दिओ उहनूं पढ़ना शुरू कर दूगा, उस तो बाद उस तो जिहड़ा गंभीर जिहा साहित उन्हां नूं फेर देंदे सी वो इस तरह कई बार हौली हौली तोड़ देंदे। खैर मेरा फील्ड नहीं है, मैं पहले कहा सी कि मैं पिक्चर देखता नहीं हाँ पर यह जिहड़ी डाकूमेंट्री पिक्चर देखी मैनू तो खैर बहुत वधिया लगनी सी, बहुत वधिया लगी है और मेरा अपना जो सुजैशन मेरे माइंड दे विच सी मैं देता। थैंक यू। अज की जी महफिल आप इतने खत्म करते हैं, सारे के चेहरे थके हुए हैं, इस तो पहला सिर्फ एक दोहरा टले वाले साहब तो एक जानकारी होर साझी कर करना चाहता। 11 नवंबर रिमैंबरस डे आ उदे असी राम स्वरूप अणखी जेडे पंजाबी राइटर ने उन्होंने कहानी के आधारित सुत्ता नाग दिखा रहे हैं 11 नवंबर इस समय 7:30 बजे। थैंक यू। सत्कारयोग दोस्तों भैनों तो भराओ मैं सिर्फ एक दो मिनटा लई गल करनी है कि जिन्ना अज कुछ सुनन नूं वेखण नूं मिलिया उस संदर्भ दे विच करतार सिंह बलगण ने लिखिया टुट जावन कैदां हदबंदियां वंड रहे ना काणे हर एक बंदा शाह दुनिया दा हर एक तीनी राणी। सारी फिल्म दे विचों सत्कारयोग दो मेरिया भैन बलजिंदर ते मीरा ये 11 औरतों ने रम्मी भी नाल आ गई है मेरा भाव कहण तो साढ़े को इस तरह दख्शियत है जे वेख्या जाए तो यह जो फिल्म ने ये जी औरत की त्रासदी है ज दर्दनाक स्टोरी है वो पिछे मर्द प्रधान समाज है। मर्द कनेडा दे विच आके औरत की हैल्प जरूर करता लेकिन जिहड़ा थीम हिंदुस्तान का दर्शाया पहली फिल्म दे विच ओहो मिडल क्लास ते लोअर क्लास का मतलब हैगा ये रेवोल्यूशनरी गल है। ये करतार सिंह बलगण ने जिहड़ी गल कही है उहदे संदर्भ दे विच एक इनकलाब की गल है, ये एक सुखना हिंदुस्तान का पंजाब का। असीं क्यों इत्थे आए हैं भगत सिंह दे सुखनिया का वह ना आजादी सानू आई है असी इत्थे रोलदे फिरदे जे देखा जाए हिंदुस्तान दे विच जो कुछ होना चाहिए लंबी गल नहीं करता मैं साहित्यक पक्ष तो इन्नी गल करदा भी सानू अज दे दिन कट्ठे हो के औरत दे नाल खड़ना चाहिए घर तो शुरू करके बच्चों नू दसना चाहिए और सानू ये दसना चाहिए भी साडा मतलब की है। औरत नू इत्थे असी बड़े होर गलत तरीके नाल देखते हैं इंडिया दे विच इत्थे आउंदे लोग कल्चर की गल करते हैं सभ्याचार गल करते हैं। मेरा भाव कहण तो मैनू हुक्म यह होया सी मैं एक बोली सुनावां लेकिन मैं गुआचना नहीं चाहता किसी पासे मैनू हमदर्दी है ये सारी गल दे नाल असी मैं आर्टिस्ट हैं कलाकार हैं मैं महिला एसोसीएशन का ते पिक्स का मैं फाउंडर मैंबर हैं
मैं इन्हां दे नाल योगदान पाया। एनीवे एक बोली जिथे मैं खत्म गल करनी चाहना वो है कनेडा दे संदर्भ विच भैन जी ने कहा, मैं मर गई मैनू मापे रोणगे गम काहदा तूं करदा, नित शराबी घर नूं आवें चक्या चकाया वरदा, इत्थे तेरे दोस्त मित्र कोई ना मेरे घर दा, जुंडी यार शराबी तेरे चोरियों लावन जरदा, काली बोली रात डरावनी चुक चुक वेखा परदा, छड दे अमला नूं बाज तेरे नी सरदा। दूसरा रंग बाबिआं दा मैं थोड़े मनोरंजन लई चलो मैं अपने सुभाव मुताबक पेश करदा। कहिंदा सिर सिट के तू बैठा रहना कम करे ना कोई, लोग जिन्हां दे पैर पूजदे तू करदा बदखोई, जा किसे दे चरनी लग जा धंधा सिख ला कोई, बन जा संत ज्ञानी बाबा ऐड बना ला कोई, बाबे दारू पक्की पींदे लैके अग्ञान ध्यान दी लोई, लुट ला रब बन के दुनिया कमली होई। थैंक यू वेरी मच। Thank you.
ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਆਓ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ Thank you.